Is it working now? No, Not yet. not yet. Okay, give me a second. I'm not so sure why it is happening. Has Samara given you right to share the screen? जी जी आ तो रहा है मैंने ऑप्शन शेयर किया हुआ है लेकिन it says started sharing screen but the screen is blank. So sharing it. Well, let me stop this and try it again. I'll try again maybe. Now it is. Okay. So as you can see, we just want to get a feeling what's the sentiment around this workshop. So I would request everyone to just go on to menti.com. At the top, you can see and enter the code 194685 and tell us how you're feeling about this workshop today. So jaisa Sumera ne kaha ki we're trying to keep this more engaging and more interactive. And this is what we can do using digital tools. So if I can request everybody. Okay, here we go. Bright start. Kisi ko agar koi mushkil ho rahi hai to feel free to come off mute and ask. You just need to go to a web browser. Apne phone se, apne, you can go it from your laptop. We have to, matlab yahan pe koi link nahi hai, hame khud se jana hoga. Yes, you'll just have to go yourself. Yeah, just go to menti.com. You will see a screen which will ask you to enter the code. The code is right there on the top, 1946852. And you will start seeing the questions. And this is completely anonymous. So feel free, jaisa aap mehsoos kar rahe hain, waise hi humko bataiye. Taki hum usi lihaz se apni energy is session mein dalenge. Say again the code. 1946852. 1946852. Roger. Copy that. Aa gaya. Okay. Now can I come back? Yeah. Once you submit your vote, how are you feeling? Submitted. Excitement levels are slightly lower. Okay. Submit. Okay, we've got 17 people have voted so far. I think we've got about 30 odd people in the room. Yeah, some joined just now, so I think just give a little bit more time. Yes, I think we just give it a bit more minute and then we can move on. Just repeat the procedure. I think some people have new joined. Mm-hmm. They need to go to Mentimeter and then. So, Mera, check in the menti.com or wo bhi dal den code. Okay, I'll do. So, guys, just to quickly repeat the instructions. We want to keep this digitally interactive. We want to hear about you as well. So if you go to menti.com from any web browser, you'll be asked to enter a code. The code is 1946852. And then you can respond how you're feeling. And I said it earlier as well that this is completely anonymous. So nobody knows who's voting what. We'll just get to see the numbers. So we have eaten up in some people's nap time. इसका मतलब आपको पता नहीं चलेगा कि मुझे नींद आ रही है इस वक्त. बिल्कुल मुझे नहीं पता. गुड गुड. बट शेरियार आप सबको पता चल गया कि आपको नींद आ रही है. ये भी हो सकता है कि ये अगर यूके से या किसी और मुल्क से ज्वाइन किया तो उनकी नींद हो सकता है खराब की हो. बिल्कुल उनके तो अर्ली आवर्स हो सकते हैं. अर्ली आवर्स पे I think we've got 90% actually people have voted. I see there's 35 participants and 25 votes have come in. So we'll move on to the next question. Yeah. So those who have joined us, quickly if you can go to menti.com and enter the code 1946852 and respond to the question that is given that you see on the screen. Okay, so majority people are feeling good, so that's good to know. We'll move on to the next one.
टेल अस अबाउट योरसेल्फ गाइस, वी जस्ट वांट टू नो के हम हमारे ग्रुप में जो लोग हैं वो किस किस शोबे से ताल्लुक रखते हैं. सो जस्ट रिमेम्बर टू जस्ट हिट सबमिट आफ्टर यू मेक योर चॉइस. Brilliant. So numbers are flowing in. Yeah, interesting. See, 25 people. I've come in. Agar kisi ko mushkil ho rahi hai, just remember you need to go to a web browser, menti.com, enter the code 1946852, and then you'll be able to put your vote in. Nahi, government employee jo hai wo koi bhi attract karne mein kamyab nahi hai. Zero government employees. बिजनेस के लोग भी नहीं है. आई एम सरप्राइज्ड. ऐसे बिजनेस वाले तो हैं हमारे ग्रुप में का. Perhaps they haven't joined. एक हमारे ग्रुप में गवर्नमेंट टीचर हैं. गवर्नमेंट टीचर हां. बेसिकली आई थिंक व्हाट वी आर ट्राइंग टू गेट दैट दोस हु आर प्रेजेंट इन द ट्रेनिंग राइट नाउ द मेजॉरिटी आर प्राइवेट एम्प्लॉईज एंड वन वॉलंटियर वर्कर. ओ वी गॉट वन. एक बिजनेसमैन या वुमन आ गई. सम एंटरप्रेन्योरियल स्पिरिट हैज शोन अप. आई लव दिस. बट यू आर अ वेरी डाइवर्सिफाइड ग्रुप. असल में अल्हम्दुलिल्लाह ऑल आर एम्प्लॉयड. शरिया क्या कह रहे हैं आप? मैंने कहा सेठ लोग देर से उठते हैं ना. इंटरेस्टिंग. ओके हाउ मेनी वी गॉट 36 participants, we've got 29 votes. So I'll move on to the next one. Thank you very much, guys. And this is about, let's see how many ambassadors and what are the what's the spread around ambassadors. Oh, we've got some pro people. One person who's pro, two. Remember, you have to hit submit once you make your choice. So, Mera, this just confirms, right? You have so many first timers. Yeah. That the need for this session. Yeah. Okay, those was using annotate. Sorry, who is this? Well, somebody's experimenting. That's yes. All. And trying to raise as well. The artwork is coming out. Yeah, lovely. Chale, I think we've got about 29 votes. So I think the rest. I don't know if anyone is having trouble. It's just going to menti.com and trying to enter the code and submit your vote. I would also suggest that if anyone has a query, they can always go to the chat box, address it to me, Sandhyar, Suhaib, and we will be able to help you out. We were going to use Menti in upcoming, second agenda that we have for today a lot. So I hope you all understand how to use it. Yeah, so I'm just going to stop it here. We're going to, because this is when we are going to come back to Menti. And this is going to be a quiz. So I'll stop sharing now, Sumaira. Over to you. Thank you. Thank you so much, Suhaib. So as per the Menti, we have a lot of newcomers here. There are so many people who belong to private sector. And of course, there are so many people who are feeling good and a few more people who are feeling sleepy. I just hope that we don't make you fall asleep again and rather make it more exciting for you.
So first, I would like to invite our very own general manager, Iskandar Inayat. He is basically one of the founders of Bagban, I would say, and he has been invested in this Bagban program from the very beginning of the time, along with a lot of volunteers who really wanted to do something for Pakistan. Sandhya Inayat, I am going it to you, and I'm about to share your screen. Thank you. Thank you very much, Samira. And thank you very much, everyone, for joining in. बहुत वोट में तो नहीं लेकिन वैसे मैं बहुत एक्साइटेड हूँ आज आप लोगों के साथ एंड द रीज़न आई एम एक्साइटेड इज बिकॉज बहुत कम अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं हमें इस तरह के ट्रेनिंग सेशंस किसी भी वॉलंटियर प्रोग्राम के अंदर जो है वो करने के सो वील अगेन एज वी हैड कमिटेड अर्लियर दैट वील हैव लॉट ऑफ ट्रेनिंग प्रोग्राम्स आगे जो है वो सोशल मीडिया की ऑप्टिमल यूसेज किस तरह से करनी है लीडरशिप वगैरह के कम्युनिकेशन fundraising and selling skills. So ye sab jo hai inshallah aage bhi planned hai. So please aap log jo hai wo hamare saath rahiyega in programs mein zyada se zyada shirkat kijiyega. I assure you that it will help you in your personal life, in your family life and in your professional life as well. So sabse pehle jo hamare bagban ke jo volunteers ambassadors of the month the मैं एक बार फिर उनको कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा और उनके नाम मैं चाहूँगा दोबारा से रिपीट करना जो मापारा खान जो हैं माविश नकवी मरियम अमीन ये नए एम्बेसडर्स थे जो कि डोनेशंस जो हैं वो बस उसमें मंथ में जो है वो लेकर आए थे अगेन मापारा खान खालिद सिद्दीकी साहब ये ऑल एम्बेसडर्स में जो ज़्यादा डोनेशन जो लेकर आए हैं खालिद सिद्दीकी साहब माविश नकवी मरियम अमीन खान दानिश सुलेमान एंड राबिया तबस्सुम आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया एंड यू गाइज आर अगेन मेकिंग इट हैपन एंड यू गाइज आर मेकिंग इट पॉसिबल फॉर अस टू डू सो थैंक यू वेरी मच और आप जो है वो ताली का ऑप्शन होता है क्योंकि वैसे तो नहीं हो सकती लेकिन उसमें आप बजा सकते हैं बाकी सबके लिए और अपने अच्छा स्कूल का टीसीएफ मॉडल के हवाले से एक जो चीज़ मैं कुछ चीज़ें हैं जो हम बार बार रिएटरेट करते रहेंगे सो दैट वो आपको सुबह के 3 बजे भी कुछ सोते में उठाए तो आप बता सकेंगे जी मॉडल क्या है टीसीएफ का व्हाट टीसीएफ इज ऑल अबाउट सो टीसीएफ का मॉडल का जो बहुत बेसिक चीज़ें हैं कुछ जो हम चाहते हैं कि आपको पता हो नंबर वन दे आर एम्बेडेड इन द हार्ट ऑफ द कम्युनिटी हम कोशिश करते हैं कि स्कूल बिल्कुल करीब कल में बनाया जाए ताकि बच्चे जो हैं वो आराम से आ सकें और आराम से जो है वो जा सकें 20% इनरोलमेंट जो है वो ओवरऑल गिर जाती है बच्चों की और लड़कियों की उससे भी ज़्यादा अगर स्कूल कम्युनिटी से 1 किलोमीटर भी दूर बना नेक्स्ट स्लाइड प्लीज नेक्स्ट स्लाइड दूसरा ये कि हमारा जो है वो 100% फीमेल फैकल्टी जो है वो है हमारे टीसीएफ में और वी आर द लार्जेस्ट फीमेल एम्प्लॉयर्स इन पाकिस्तान आफ्टर द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान हमारी जो है वो तकरीबन 12,000 के करीब जो है वो फैकल्टी मेंबर्स हैं जो कि अक्रॉस पाकिस्तान जो है वो पढ़ा रहे हैं और इंतहाई चैलेंजिंग एरियाज हैं जहाँ पर अदरवाइज हमने नाम भी नहीं सुने यकीन जानिए मेरा जोग्राफिया जो है वो पाकिस्तान का टीसीएफ में आने के बाद बहुत बेहतर हुआ बिकॉज आई जस्ट गॉट टू नो कि ये इलाके भी एग्जिस्ट करते हैं पाकिस्तान में इवन फॉर दैट मैटर कराची में तो दुश्वार तरीन इलाकों में ये खवातीन जो हैं ये तालीम जो है वो बच्चों को एंड मयारी तालीम क्वालिटी एजुकेशन जो है वो मुहैया कर रहे हैं नेक्स्ट स्लाइड प्लीज सो हमारी जो इनरोलमेंट है वो 50% सुना रहा है कि ऊपर स्क्रीन का वो आ रहा है अगर हो सके उसको हटाने का तो देख लीजिएगा सो हमारी जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह 50% जो है वो फीमेल इनरोलमेंट है ये पूरे पाकिस्तान के अंदर जो है ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है एक जो परसेप्शन है कि जी ये म्यूट पे कर लीजिएगा कुछ मेरे लोग लोग शायद म्यूट पे नहीं आए अप्रिशिएट अगर कर लें सो बहुत सारे जो वो हैं वो लोगों का परसेप्शन है कि फीमेल जो है वो 50% जो है वो
फीमेल्स जो हैं वो हमारे यहाँ पेरेंट्स भेजना नहीं चाहते हैं स्कूल में. सो पेरेंट्स भेजना चाहते हैं स्कूल प्रोवाइडेड अगर आप सेफ सिक्योर्ड एनवायरनमेंट दें उनको, अगर आप जो है क्लोज प्रॉक्सिमिटी में स्कूल बनाएं, अगर आप क्वालिटी एजुकेशन जो है वो प्रोवाइड करें और आप जो है वो अफोर्डेबल एजुकेशन जो है ये प्रोवाइड करें. तो ये चार चीज़ें जो ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं और ये बहुत आपका याद रखना आपके लिए जो बहुत ज़रूरी है कि TCF जो है वो सेफ सिक्योर्ड एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है, TCF जो है वो क्लोज प्रॉक्सिमिटी में स्कूल बनाता है ताकि बच्चे आराम से आ सकें जा सकें, TCF मयारी तालीम जो है वो देता है और TCF अफोर्डेबल तालीम देता है. कोई भी बच्चा इस वजह से जो है वो वापस नहीं किया जाता जस्ट बिकॉज वो अफोर्ड नहीं कर सकता. सो आप नेक्स्ट स्लाइड कीजिएगा प्लीज. इस पे एंड इकोनॉमिस्ट का जो लास्ट वो था बहुत इंपॉर्टेंट चीज के वी आर द लार्जेस्ट नेटवर्क ऑफ स्कूल्स इन द वर्ल्ड. हम लोग जो है वो इकोनॉमिस्ट ने रिसेंटली कहा था, हमारा अंदाज़ा था लेकिन हम उसको बोस्ट करते नहीं थे क्योंकि जो मैंने स्कूल्स अब तक देखे हैं अपनी रिसर्च में भी वो 1000 स्कूल्स भी नहीं हैं जो सेकंड नंबर पे जो फॉर्मल एजुकेशन के जो है नॉट फॉर प्रॉफिट में. सो अल्हम्दुलिल्लाह वी शुड बी प्राउड ऑफ इट कि पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा अदारा है जो बच्चों की तालीम के लिए इस तरह से जो है वो काम कर रहा है. एंड वेमेन एम्पावरमेंट में भी जो है वो हमें एक्सेप्ट किया जाता है कि जी 50% एनरोलमेंट तो है ही है लेकिन उसके साथ साथ हम वी आर द लार्जेस्ट फीमेल एम्प्लॉयज, हम खवातीन को भी जो है वो एम्पावर कर रहे हैं अक्रॉस पाकिस्तान. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. अच्छा ये जो है बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है समझने के लिए आप सबके लिए कि हमारा जो ऑपरेशनल स्ट्रक्चर जो है वो किस तरह से. सो हमारे हेड ऑफिस TCF का है और हेड ऑफिस के बाद हमारे 6 रीजनल ऑफिसेज हैं जिसको रीजनल हेड्स जो हैं वो मैनेज करते हैं. तो रीजनल हेड्स जो हैं वो हेड ऑफिस में ऑपरेशनल हेड को रिपोर्ट करते हैं और ऑपरेशनल हेड जो है वो के पास 6 रीजनल मैनेजर्स हैं. फिर हर रीजनल मैनेजर के पास जो है वो एक रीजनल एजुकेशन मैनेजर होता है और एरिया कंप्लाइंस मैनेजर्स होते हैं मल्टीपल जो कि डिफरेंट स्कूल्स की एडमिनिस्ट्रेटिव साइड जो है वो देख रहे होते हैं. तो जितने भी कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड सफाई सुथराई से रिलेटेड चीज़ें हैं, कोई और एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज हैं लॉजिस्टिक्स के ऑपरेशंस के, ये एरिया कंप्लाइंस मैनेजर्स जो हैं ये हमारे देख रहे होते हैं यहाँ पे जो आप देख रहे हैं. उसके अलावा एरिया एजुकेशन मैनेजर जो है इसके पास फिर रीजनल एजुकेशन मैनेजर के पास फिर एरिया एजुकेशन मैनेजर्स होते हैं. एरिया एजुकेशन मैनेजर्स जो हैं हर एरिया एजुकेशन मैनेजर के पास तकरीबन 25-30 स्कूल्स होते हैं ऑन एन एवरेज जो वो मैनेज कर रही होती है उसकी एकेडमिक साइड. अच्छा उसमें एकेडमिक्स में ये होता है कि 25-30 स्कूल से मतलब है कि फिर 25-30 ऑन एन एवरेज प्रिंसिपल्स उसको रिपोर्ट कर रही होती है. और एरिया एजुकेशन मैनेजर जो है वो फ्रीक्वेंट विजिट इन स्कूलों को करती है, वो एकेडमिक में देखती है कि जो भी ट्रेनिंग्स वगैरह उनको दी गई हैं, जो भी टूल्स उनको प्रोवाइड किए गए हैं, वो सारे के सारे मनोन स्कूल के अंदर जो है वो इम्प्लीमेंट हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं. और उसके अंदर जो है वो दे इंश्योर कि प्रिंसिपल जो है वो उन टूल्स को एग्जीक्यूट करिए. या फिर ये लोग क्लासरूम ऑब्जर्वेशंस भी करते हैं, तो क्लासेस में जाके बैठते हैं, सो जो टूल्स दिए जाते हैं वो देखते हैं कि वो टूल्स जो हैं वो टीचर्स जो है वो उसी तरह से क्लासरूम ऑब्जर्वेशन के थ्रू जो है वो ऑब्जर्व कर रही है और फिर वो गाइड करते हैं एकेडमिक उस एरिया में प्रिंसिपल को अगर किसी एरिया में उसको ज़रूरत है. और उसके फिर स्कूल्स के ऑब्जेक्टिव्स बनाए जाते हैं, तो अगर कोई एरिया जहाँ पे इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है तो स्कूल का जो है वो KPIs बनते हैं, स्कूल इम्प्रूवमेंट प्लान SIP कहलाता है वो, स्कूल इम्प्रूवमेंट प्लान. वो स्कूल इम्प्रूवमेंट प्लान बनता है और फिर वो मंथली एंड क्वार्टरली बेसिस पे वो स्कूल इम्प्रूवमेंट प्लान जो है वो उसको मॉनिटर किया जाता है और लीडिंग इंडिकेटर्स एंड लैगिंग इंडिकेटर्स जो है उनको फिर देखा जाता है कि कौन सी चीज़ें अच्छी जा रही हैं कौन सी बुरी जा रही हैं उनको बेहतर किया जा सकता है. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. अच्छा ये एक टिपिकल जो है वो प्राइमरी का जो है वो स्ट्रक्चर है हमारा. सो प्राइमरी में जो है हमारे क्लासरूम्स हैं, ये आई डोंट नो मेरे ख्याल से ख़राब हो गया, ये उस पर स्क्रीन के ऊपर सही नज़र नहीं आ रहा होगा आपको, बट मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ.
हमारे एक प्राइमरी में जो है वो 6 क्लासरूम्स होते हैं केजी से लेके ग्रेड 5 तक, और हमारे तकरीबन 8 टीचर्स होते हैं एक केजी एक प्राइमरी स्कूल के अंदर। एक अकाउंट असिस्टेंट होता है जो अकाउंट्स रिलेटेड चीज़ें देखता है, एक वैन ड्राइवर होता है हमारे स्कूल के अंदर, एक गेट कीपर होता है, और दो आयाएं मेज होती हैं बच्चों को देखने के लिए, देखभाल के लिए और सफाई सुथराई। सो ये एक प्राइमरी का होता है, और ये 6,500 स्क्वायर फुट जो है अप्रॉक्सीमेटली जगह जो है वो कवर्ड एरिया जो है वो चाहिए होता है इस पूरे प्राइमरी के लिए हमें। सो इसके अंदर लाइब्रेरी भी होती है, इसके अंदर जो है वो खेलने का मैदान भी होता है, इसमें बड़े 1:30 का रेशो जो है हम रखते हैं, तो 180 बच्चे जो है वो अप्रॉक्सीमेटली जो है इसके अंदर हम एडजस्ट करते हैं। और प्राइमरी की फी जो है वो 10 रुपये से स्टार्ट होती है, जस्ट फॉर योर इन्फॉर्मेशन। तो मिनिमम फीस जो है वो 10 रुपये से प्राइमरी की स्टार्ट होती है। आप दूसरी स्लाइड पर आते हैं। सेकेंडरी की बिल्डिंग जो है ये 9,000 स्क्वायर फुट इसका कवर्ड एरिया होता है, और वो इस वजह से होता है क्योंकि यहाँ पे फिर कंप्यूटर लैब्स और साइंस लैब्स जो है वो भी ऐड हो जाती हैं। तो फिजिक्स लैब्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स की, केमिस्ट्री की, बायोलॉजी की, ये सारी लैब्स भी होती हैं, फिर एडिशनल लैब की कंप्यूटर लैब होती है। अगेन ये ग्रेड 6 से ग्रेड 10 तक का होता है, एक प्रिंसिपल होती है इसमें, 7 टीचर्स होते हैं, एक अगेन अकाउंट असिस्टेंट, एक वैन ड्राइवर, गेट कीपर एंड 2 मेड्स जो हैं वो इसमें होती हैं इसके साथ। अच्छा, वैन्स जो हैं बाज स्कूलों में हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो लोकलाइज्ड हायरिंग करें, और इस पर बहुत कॉन्शियसली पिछले 5-6 साल में DCF ने काम किया है। सो देर आर लॉट ऑफ स्कूल्स जहाँ पे हमने, चूँकि अब 25 साल से काम कर रहे हैं, तो वहाँ पे बहुत सारे अब टीचर्स अवेलेबल हो गए उन कम्युनिटीज में। दैट इज़ अ बिग थिंग एंड दैट इज़ अ बिग कॉस्ट सेविंग ऑल्सो फॉर DCF, क्योंकि एक वैन जो है वो तकरीबन 40-45,000 रुपये की कॉस्ट होती है पर मंथ उसकी ऑपरेशनल कॉस्ट। सो हम कोशिश ये करते हैं कि लोकलाइज्ड हायरिंग, चूँकि अब इतने से अरसे में वहाँ पे टीचर्स डेवलप हो गए हैं, तो हम अपने टीचर्स भी बच्चियाँ जो हमारी अलमना उनको भी इनक्रेज करते हैं आने के लिए, और वहाँ पे अगर दूसरे कोई स्कूल्स के बच्चे भी जो उस दौरान अगर बन गए हैं तो उनको भी करते हैं, और फिर उनकी हम बड़ी रिग्रेस जो है वो फिर ट्रेनिंग करते हैं। अच्छा, ट्रेनिंग जो है वो एक बहुत इम्पॉर्टेंट फीचर है हमारे इसका। हम लोग जो है वो इंश्योर करते हैं कि 100 आवर्स की टीचर्स की जो है वो ट्रेनिंग की जाए, और उनकी कंटेंट टेस्टिंग भी की जाती है। तो टीचर जो है वो कंटेंट के ऊपर भी टेस्ट होता है, और टीचर जो है वो ट्रेन भी होता है। सो अगर एक फिजिक्स का टीचर है तो वो फिजिक्स का टेस्ट उसको हर साल क्लियर करना होता है, और अगर कहीं गैप्स होते हैं तो उसकी फिर उसी हिसाब से ट्रेनिंग डिज़ाइन होती है। सो 100 आवर्स की मैंडेटरी ट्रेनिंग इंश्योर्स दैट वी इम्पार्ट क्वालिटी एजुकेशन टू द चिल्ड्रन, टू द बेनिफिशियरीज एट द एंड ऑफ द डे। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। So again to reiterate, 1652 school units across Pakistan, 10 AJK mein, 74 KPK, 84 Balochistan, 716 in Punjab and 768 in Sindh, 12,500 plus female faculty, 50% female enrollment, and last year hamara result tha matric ka, 58% of our students secured A and A plus grade. Next slide please. ये स्टैटिस्टिक्स हैं बहुत इम्पोर्टेंट। अब तक जो है लास्ट ईयर में 41,500 बच्चे जो हैं हमारे मैट्रिकुलेट कर चुके हैं, 28,000 स्टूडेंट्स जो हैं वो इंटरमीडिएट के लिए उन्होंने परसू किया है, और 120,000 आगाही लर्नर्स जो हैं हमारे। आगाही जिनको नहीं पता मैं बता दूँ, आगाही हमारा बेसिक न्यूमरेसी लिटरेसी प्रोग्राम है, जो कि हमने उन कम्यूनिटीज़ में जहाँ पर हमारे स्कूल्स हैं उनकी माओं के लिए किया था। माएँ जो हैं वो अक्सर बच्चे फर्स्ट जनरेशन लिटरेट हैं, उनको पढ़ाई नहीं आती थी, करना हिसाब करना नहीं आता था। मुझे टेस्टिमोनियल जिस तरह तक के मिले माओं के उससे कि जी मैं एक्सपायरी देखे बगैर जो है वो दवाई दे दिया करती थी बच्चे को, मेरा जो दुकान वाला पथारे वाला ये वो मुझसे महीने के हिसाब में अक्सर 200-300 रुपये की डंडी मार देता था, मैं अब जो है वो उसको पकड़ लेती हूँ अगर वो मेरे साथ करता है। मुझे अब बस स्टेशन पे किसी से पूछना नहीं पड़ता कि कौन सी बस जो है वो कहाँ जा रही है, मैं खत लिख लेती हूँ, मैं अपने बच्चे की पढ़ाई में उसकी मदद कर लेती हूँ। सो इट्स अ ह्यूज लीप। जस्ट इमेजिन कि एक 45-50 साल की औरत जो है पहली दफ़ा ज़िंदगी में जो है वो लिखना पढ़ना सीखे,
So the kind of empowerment she feels and the kind of joy she gets in her life ki ji ek bahut badi disadvantage kis tarah ka tha aur ekdam se wo advantage mein hai wo tabdil ho gaya aur hamare taqriban 45% bacche jo hain ab recent years mein jo hai wo tertiary education jo hai wo pursue kar rahe hain alhamdulillah to abhi tak 5150 students hain hamare tertiary education mein hain jisme tamam top universities bhi pakistan ki shamil hain second tier bhi hain and third tier bhi hain shamil iske so mere khayal se ye mere end se tha total and I'll just now hand it over to Samara. Thank you so much, Asanya. I hope that was very informative for everyone else. We wanted to have a testimonial of one of the alumni. We invited her to the program, but unfortunately, she had some family emergencies, but she couldn't join. However, we have a video to share with you. I'm going to play that video now to give you an idea of how our alumni are doing, the impact DCF has made in their lives. Please enjoy the video. जिस दिन मैंने अप्लाई किया था लोगों को पता चला कि ये पुलिस में अप्लाई कर रही है तब से ही बातें बनाना स्टार्ट कर दी हैं गांव है ये यूनिफॉर्म कैसा है बेहुदा सा है शॉर्ट शॉर्ट से कपड़े हैं ये एक लड़की को बाहर भेज रहे हैं जिस गांव में मैं रहती हूँ ना वहाँ की लड़कियों को काफ़ी मुश्किल होती हैं और एक मैं ऐसी जॉब करती हूँ जिसको लोग अच्छा नहीं समझते हैं इस टाइम मैं अंडर ट्रेनिंग हूँ पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज लाहौर और पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के पेपर की तैयारी भी कर रही हूँ हमारी फैमिली में ऐसा सिस्टम नहीं था लड़कियों को बाहर भेजने का लेकिन हमारे पेरेंट्स को अल्लाह मियां ने ऐसी अकल दिया कि हम शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह मियां ने हमें ऐसे पेरेंट्स दिए हैं उन्हें एजुकेशन की इम्पोर्टेंस का अच्छे से पता है और उनका शुरू से ही माइंड था कि मैं एक ऐसी फैमिली को मतलब बनाऊँगा कि लोगों के लिए एक मिसाल बन जाए और अल्लाह का शुक्र है उनका ख्वाब पूरा भी होने को जा रहा है समीना नु देख के सानू फखर महसूस हुंदा कि मतलब है कि साडी एक कौमी एक वर्दी है कि कौम दी कितनी बेटियां जेडियां कौम दी खिदमत कर रही हैं उन्हां दे विच साडी बेटी भी एक शामिल है और साडे चल्ला पाक कितना मतलब है शोर दित्ता है कि बेटी अगर पढ़ी लिखी होसी ते अमन उसका खानदान भी एक मतलब है पढ़ा लिखा पड़सी गया इस वास्ते लाज़मी मतलब ऐसा समझया कि सब बेटियां भी पढ़ाना और बेटियां भी पढ़ना ਸਾਡੀ ਕਿਹੜੀ ਲਾਇਕ ਨੇਕ ਔਲਾਦ ਇਸ ਵਰਗੀ ਔਲਾਦ ਹਰ ਇੱਕ ਦੀ ਹੋਵੇ ਕੱਢਿਆ ਹੈ ਤੇ ਮਿਹਨਤ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਕੇ ਤੇ ਆਪਣਾ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹਾਏ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਮਿਹਨਤ ਦਾ ਫਲ ਹੁਣ ਵਿਖਾਇਆ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸੁੱਖ ਵਿਖਾਇਆ ਮੇਰੀ ਤਿੰਨ ਬੇਟੀਆਂ ਜੀ ਤਿੰਨਾਂ ਬੇਟੀਆਂ ਨੇ ਟੀਸੀਐਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਰੀਮ ਹਾਸਲ ਕੀਤੀ ਅਸੀਂ ਟੀਸੀਐਫ ਦੇ ਇਤਨੇ ਕੋ ਸ਼ੁਕਰ ਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਕਿ ਇੱਕ ਇਦਾਰਾ ਹੈ ਦਿਫਾ ਆਮਾ ਵਾਸਤੇ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਫੀਸ ਨਾ ਹੋਣ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ ਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਉਹ ਤਰੀਮ ਹਾਸਿਲ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਟੀਸੀਐਫ ਦੇ ਇੰਤਹਾਈ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਟੀਸੀਐਫ ਕੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਦਿਨ ਹੈ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਸੇ ਯਾਦ ਆਤੇ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਕਲਾਸਿਸ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਯਾਦ ਆਤੇ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਇਨਹੀ ਕਲਾਸਿਸ ਮੇ ਬੈਠ ਕੇ ਪੜ੍ਹਤੀ ਥੀ ਇੱਕ ਦਫਾ ਹਮਾਰਾ ਸਪੋਰਟਸ ਵੀਕ ਥਾ ਔਰ ਮੈਨੇ ਉਹ ਸੈਕ ਰੇਸ ਮੇ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਟ ਕੀਆ ਹਮਾਰੀ ਫਿਜ਼ਿਕਸ ਕੀ ਟੀਚਰ ਥੀ ਮੈਡਮ ਅਰੂਜ਼ ਤੋ ਮੈਂ ਉਸਮੇ ਫਸਟ ਆਈ ਥੀ और जैसे ही मैं क्लास में एंटर हुई ना तो वो कहती समीना तुम तो हवा में ही उड़ रही थी तुम्हारे जमीन पे तो पाँव ही नहीं लगा ऐसे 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 जा रही थी और फिर पूरी क्लास मुझे कहती थी हवाई गुड़िया तो वो दिन मुझे बहुत याद आता है और सबसे ज्यादा जहाँ हम लोग फ्रेंड्स मिलके बैठते थे उठते थे वो जगह बहुत याद आती है जब हम फोर्थ क्लास में थे टीसीएफ स्कूल में तो वहीं पर हमारी मतलब मुलाकात हुई थी और दोस्त के लिए एक यही अच्छी चीज़ लगती है हमारे दोस्त को कामयाबी मिली है तो दोस्त कामयाब है तो मतलब हम लोग कामयाब हुए हैं तो बहुत अच्छा फील होता है कि हमारे दोस्त किसी अच्छी पोस्ट पे है और इंशाल्लाह ये आगे अच्छी अच्छी पोस्ट पे जाएगी आगे एग्जाम देगी तो बहुत अच्छा कामयाबी और मजीद हासिल करेंगे मुझे याद है वो वक्त जब समीना स्कूल में थी और समीना जो है वो अच्छी स्टूडेंट थी और फिर जब हमें पता चला कि इसने पुलिस ज्वाइन कर ली है तो बहुत खुशी होती है अभी खुशी है बहुत खुशी है लेकिन अच्छा लगता है जब हमारा कोई स्टूडेंट जो है ना वो प्रैक्टिकल लाइफ में कुछ इस तरह के किसी लाइन में शोबे में चला जाता है
बाद में जब हमें पता चलता है तो हमें बहुत खुशी होती है, ऐसे लगता है जैसे हम खुद वहां पहुंचे हुए हैं, ऐसी फीलिंग आती है। एक टीचर का एक स्टूडेंट की लाइफ में बहुत अच्छा रोल होता है, और इन्होंने हमारे माइंड इस तरह के सेट किए थे कि हम कुछ ना कुछ TCF से ऐसा अचीव करें कि TCF का नाम भी रोशन हो और हम अपने पेरेंट्स का अपना नाम भी एक दुनिया में बना जाए। आई एम स्मिना नरीन, लेडी कॉन्स्टेबल 679 फ्रॉम सीनियर। Thank you so much. I think Samina is one of the role model, not just for Chinnewan, but for entire Pakistan. और मेरा ख्याल में ये ऐसी चीज़ है जो हमारे अच्छे पढ़े लिखे घरों में भी जो है अब तक उसकी awareness नहीं है. And Samina being one person is breaking so many stereotypes and we are very proud of her. There's one thing I think Sheryar wanted to add last time भी जब उन्होंने video देखी थी. Sheryar, do you want to comment on it? Well, yes, इस वीडियो में बहुत सारी इंस्पायरिंग चीजें थी, मगर एक चीज जो बीइंग फ्रॉम द आर्मी बैकग्राउंड आई कुड मेक आउट हर एंथुसियाज्म एंड हर एक्साइटमेंट अबाउट हर प्रोफेशन, वो वीडियो की वजह से आखिर में थोड़ा सा शायद आपने पता नोट किया नहीं किया, वंस शी मार्चेस फॉरवर्ड एंड चेक प्रेस, जो रुकना होता है मार्चिंग के अंदर वी कॉल इट चेक प्रेस, दैट वॉज सो परफेक्ट जो कि उस वक्त तक अचीव नहीं होता जब तक आप जो हैं यू आर नॉट वेरी मच इनटू इट। सो समीना का जो बॉडी पोस्चर जो है, नॉट ओनली हर स्माइल एंड हर वर्ड्स बट हर बॉडी पोस्चर आल्सो एंडोर्सेस दैट शी इज सो एक्साइटेड एंड शी इज सो सीरियस अबाउट हर प्रोफेशन एंड शी विल गो फॉरवर्ड। थैंक यू सो मच शेयर, थैंक यू। नाउ वी मूव टू आवर नेक्स्ट एजेंडा which is about a quiz that Suhaib will going to play for us. So Suhaib, now I give you the in charge, like I make you the in charge of the entire segment. Sure, thank you Sumaira. I'm going to share my screen again, and guys, this is also going to be on Menti on the same code. So if you could just go back to the same Menti page and just remember अपना नाम आपने क्या लिखा है। We've got lots of people signing up. जो quiz के rules हैं मैं बता देता हूँ कि सही जवाब और जितना जल्दी आप जवाब देंगे उतने ज्यादा आपको points मिलेंगे। पहला section जो है वो education की importance पर होगा, उसके बाद जो है पाकिस्तान and the education crisis in Pakistan, उसके बाद हम TCF के facts and figures के बारे में आपको जो है ना वो test करेंगे, पर मकसद यहाँ पे किसी को जो है ना नेमिंग एंड शेमिंग का नहीं है, बल्कि ये है कि टू हैव फन बट आल्सो लर्न अबाउट TCF। ओके, आई गॉट 26 पीपल नाउ, 27 स्टिल पीपल आर साइनिंग अप, आई विल जस्ट गिव इट 30 मोर सेकंड्स आई थिंक। और हर सवाल पे जो है वो टाइम है, अगर आपको किसी भी सवाल के मुताल्लिक कोई और जो है ना वो क्लेरिफिकेशन चाहिए हो, कोई सवाल चाहिए हो, प्लीज़ फील फ्री टू पुट इट इन द चैट, एड्रेस इट टू सुमेरा स्फंदियार साहब और टू माई सेल्फ, और यू नो सो वी कैन ऑलवेज पॉज द क्विज एंड एड्रेस इट देन एंड देयर। ओके, so we've got 28 29 people who signed up. I'm going to move on to the first question, guys, get ready. Aapko apne phone pe jo hai wo sawal nazar aa rahe honge. Nine seconds left. One, and let's see how everybody did. Okay, good stuff. Great start. Got 16 people who answered this one correctly. Move on to the next question.
Fantastic. The majority is getting the answers correct. I'm quite happy to see that. I thought Donald Trump. Next one. I would request everyone to please mute your mic unless you want to share any comment regarding the session. अच्छे वक्तों में दोस्त जो है हेल्प किया करते थे मल्टीपल चॉइस में. Hey, got majority of this as well. Let's move on to the next one. We'll get to see a leaderboard now and see how far people are doing. So Mahnoor is winning, taking the lead right now, but Waqas is following very closely. I'll move on to the next section. Okay, that was an easy one to start with. Let's take a turn towards the education of this. So this is the age group of primary and secondary school going kids. It just goes to show the risk that the country has, you know, 35% of the kids are in that age group. Okay, next question, guys. $22.8 million is the correct answer, guys. Yeah. Let's get on to the next one. So change on the leaderboard. Kareem takes the lead. And we'll move on to the next section now. Again, a very easy one to start with. I hope everybody gets this right. We've learned so much already. Let's go to the next one.
This is the vision statement of TCF. Okay, next one. There's four programs. Sumaira, do you want to just highlight quickly what are those four programs? Agahi, Rahbar, Baghban. So it's basically Rahbar, the career counseling program, summer camp, and Baghban. Agahi is partial volunteer program. It's not complete volunteer program. So these are the four ones. Sharia, do you want to add something? Yes, I was wrong. Okay. Thank you for the transparency there. Let's go to the next question, guys. This is a fantastic statistics for manager ye sab khud padha tha to I was very very impressed with this to say 95% pass rate. Okay, I'll move on to the next question. Manur takes the top spot again. Looks like someone has been reading the TCF webpage a lot. Okay, next section, guys. This is about TCF schools. schools. Okay, next one. That's correct. Majority got this correct. So let's move on to quickly to the next one. Yeah, fantastic.
this, I believe, is also the target for many of the Bhagwan groups to achieve the funding. इसमें मैं एक चीज ऐड कर दूं कि सर 2.8 मिलियन जो है वो पहले था नंबर पिछले सालों में, अब 3.1 मिलियन हो गया अगेन क्योंकि कॉस्ट वगैरह सारी गई हैं ऊपर इसके हिसाब से. सो जस्ट फॉर क्लेरिफिकेशन कि अब नाउ इज इट इज 3.1 मिलियन, 2.8 पुराना नंबर. आपने तो सिलेबस ही चेंज कर दिया, हमने पिछले सिलेबस से सवाल तैयार किए थे. Past paper की preparation थी. Okay, move on to the next question. Oh, we have the next section coming up. So Manu extends her lead. Let's go on to the next section, guys. This is all about students at TCF. Okay, congratulations for all those who got it right. Let's move on to the next question. Well done. Next one. Just like earlier B session mein jo hai na Asfandiyar sahab ne bhi isko reinforce kiya tha, 50% hai. Okay, next one. Yes, that's correct. And this is very important as well. I think TCF doesn't leave the children ek dafa graduate karke unko chhod nahi dete, but there is a follow-up and there is still guidance given to them to establish themselves in career and then take it beyond. Anything anybody would like to add, Asfandiyar Saab or Sumaira, on this? How do you proceed tracking their progress? And isme hamara alumni ka ek department hai pura, and that department ensures ke हम 100% बच्चों तक जो है वो पहुँचें और उनको जो है वो ना सिर्फ एडमिशन लेने में जो है वो असिस्ट करें, टर्शरी एजुकेशन में एडमिशन लेने में असिस्ट करें, बल्कि उनको जो है वो वजीफ़ा भी जो है वो दिया जाता है. और हमारे यहाँ मतलब जो बच्चे हैं हमारे 15-15 लाख की 20 लाख की डिग्रीज भी कर रहे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह TCF जो है उनको सपोर्ट कर रहा है. अभी जो लास्ट उसमें हमारे 8 बच्चे IBM में, 4 बच्चे लम्स में गए, कई NED में, टॉ में, इधर उधर. तो इन सब की एजुकेशन अगर यूनिवर्सिटी नहीं कर रही है तो देन TCF सपोर्ट्स देयर एजुकेशन फाइनेंशियली. थैंक यू. चलिए लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन. Slight change, but we've got a front runner here. Okay, next one.
going to be about teachers and the faculty at TCF. And vision, nothing. So it is 2 million, guys. Okay, next question. Well done. Majority got that correct. जीरो परसेंट अगेन इसमें भी जो है ना वो सोसाइटल इश्यूज हैं और इसीलिए मेल टीचर्स नहीं होते सिर्फ मेल जो है वो अदर फैकल्टी में होते हैं अदर रोल्स ऑफ अकाउंटिंग एंड एडमिनिस्ट्रेटिव रोल्स आई थिंक एनीथिंग एनीबडी वांट्स टू ऐड जी इसमें आई विल जस्ट ऐड के बाय डिजाइन जो है फीमेल इसमें रखा था बिकॉज़ parents, they feel comfortable sending their children to school, especially their daughters. And since हमारा objective ये था कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो बच्चे जो है वो school आएं और उसके लिए whatever it takes. So this thing fitted very well into our design and इसको फिर हमने design के हिस्से ही बना दिया. Thank you. Okay. The last one. Quick hands. Fantastic. So everybody was paying attention to the session earlier as well. That's good to know. Okay. I think we can just see who is the winner. So congratulations, Mahnoor. Seems like you did your homework on this. Great job, Mahnoor. You won yourself a guest speaker position at the next one. Lovely. Okay, I'm going to stop sharing. Sumedha, I hope this was fun for everybody. If you have any questions, feel free to come off mute or put them on the chat, I think. Over to you, Sumedha. I will also provide you the PowerPoint slide for this so that you can remember all these numbers. The idea is the more you know about TCF, the more credible you become as an ambassador of TCF. And like we have some new ambassadors who have joined us as in this race. We want all of you to become that one. We want all of your names on that slide in our next meeting. So now I'm going to proceed with the last agenda. I will try to be as quick as possible. This is something which is about the ways to donate to TCF. I really want you guys, if you want to make notes, if you have questions, if you have concerns, if you have an experience of, donating or asking for donations to your friends, families, member, anything that you want to clarify, please feel free to do it.
But I just want to give a disclaimer now that sometimes these things also get clear with the, you know, passing time, right? आप जितना इन्वॉल्व होंगे इस एक्टिविटी में, जितना प्रैक्टिकली इन्वॉल्व होंगे, उतने आपके सवाल के जवाब आपको मिलने में आसानी होगी. सो बेसिकली द वेज टू डोनेट और TCF से पहले मैं थोड़ा सा लेके चलूँ आपको हमारे प्रोडक्ट्स की साइड पे. सो द फंड रेजिंग दैट वी आर डूइंग एज पार्ट ऑफ बागबान इज फॉर आवर फ्लैगशिप प्रोग्राम दैट इज द स्कूल्स दैट TCF हैज बिल्ट अक्रॉस पाकिस्तान. We have 1,652 schools across Pakistan, jisme is waqt, as we speak, 266,000 students are enrolled. Per bachcha jo annually, humne maine yahan pe ye sare currencies isliye mention kar diye hain ki if you have friends, family outside Pakistan and you want to tell them what are the rates that they can, donate, so you would have an idea. We will give you this PowerPoint as well so that you can keep them as a reference point for your next ask. बट अभी जो मैं प्राइसेस बोलूंगी मैं रुपीज में बोलूंगी सो दैट इट इज सिमिलर फॉर एवरीवन एल्स. तो जो हमारा एजुकेटेड चाइल्ड है मंथली इट्स 1600 एंड एनुअली इट्स 19,200. मैं थोड़ा सा आपको अंदाजा देती चलूं जो हमारा पर चाइल्ड कॉस्ट हमें जो पड़ता है वो अराउंड 1800 और 1900 हमारी कॉस्ट पड़ती है. बट चूंकि पंडियार ने इस इनिशियली ये मेंशन भी किया था कि हम फ्री एजुकेशन प्रोवाइड नहीं करते, हम उसकी फीस जरूर चार्ज करते हैं. तो जो एंड ऑन एवरेज हमारे पास कलेक्शन आ रहा होता है फ्रॉम प्राइमरी एंड सेकेंडरी कम्बाइंड वो 150 to 200 का आता है. दिस टाइम इट इज एक्सपेक्टेड कि शायद वो कलेक्शन कम हो जाए बिकॉज ऑफ COVID-19 एंड वी आर ट्राइंग टू बी एज फ्लेक्सिबल एज पॉसिबल. तो जो कॉस्ट हम रेज करते हैं आफ्टर द कलेक्शन वो 1600 रुपीज की कॉस्ट हम रेज कर रहे थे, बट ओवरऑल कॉस्ट हमारी 1800 to 1900 एक्सीड कर रही है. और इसी तरीके से जो हमारा एनुअल प्राइस बन रहा होता है वो 19,200 का बन रहा होता है. देन हमारे पास एक और प्रोडक्ट है बिकॉज सम पीपल आर इंटरेस्टेड इन फाइनेंसिंग द इंटायर मैट्रिकुलेशन कॉस्ट ऑफ अ चाइल्ड. तो वो हमारे पास 2,10,000 की होती है, वो वन टाइम कॉस्ट होती है. देन हमारे पास जो स्पॉन्सर फॉर अ क्लासरूम है जो आपने भी क्विज में भी किया, मंथली वी हैव इट 42,000 अ मंथ एंड ईयरली बेसिस पे वो 5 lakh होता है. जब भी कोई डोनर इंडिविजुअल या ग्रुप क्लासरूम स्पॉन्सर करता है तो वी गिव देम अ प्लाक विच इज प्लेस्ड आउटसाइड द क्लासरूम जिसमें उस डोनर का, उस ग्रुप का या उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम मेंशन होता है और वो प्लाक जो है वो फॉर अ ईयर वहीं पे लगा होता है. दिस प्लाक इज बेसिकली अ गिफ्ट फ्रॉम TCF टू द डोनर फॉर स्पॉन्सरिंग द एंटायर क्लासरूम. हमारे पास क्लासरूम में ऑन एवरेज 25 to 30 बच्चे होते हैं और जो क्लासरूम कॉस्ट होती है उसमें टीचर्स की फीस और ऑपरेशनल फर्दर एक्सपेंसेस कवर हो रहे होते हैं. और फिर हमारे पास स्कूल आता है सपोर्टर स्कूल विच इज अगेन 2,55,000 अ ईयर एंड 31 lakh अ मंथ. अगेन जब आप स्कूल स्पॉन्सर करते हैं कोई ऑर्गेनाइजेशन कोई इंडिविजुअल तो स्कूल के अंदर प्रिंसिपल के रूम में एक स्ट्रिप होती है जिसमें उस डोनर का नाम रहता है. इट्स अ लाइफ टाइम स्ट्रिप जहाँ पे आपका बाकायदा नाम मेंशन होता है और जिस ईयर से आपने सपोर्ट किया होता है वो ईयर मेंशन होता है. वी आल्सो गेट अ प्लाक आउटसाइड. वी आल्सो फॉर द ऑर्गेनाइजेशन इंडिविजुअल ग्रुप हम एक एम्बलम भी उनको प्रेजेंट करते हैं फॉर सपोर्टिंग द ग्रुप. अच्छा दीज प्रोडक्ट्स आर समथिंग विच वुड हेल्प यू इन डूइंग द प्रोस्पेक्टिंग ऑफ योर डोनर. इफ यू हैव अ प्रोस्पेक्ट कॉर्पोरेट यू कैन ऑलवेज स्टार्ट विद द स्कूल सपोर्ट. इफ देयर इज अ ग्रुप दैट यू थिंक कैन डोनेट यू कैन स्टार्ट विद द क्लासरूम. Or on individual levels, you can, you know, either do a educate a child from KG to metric or educate a child for a month or two. Then we have ways to donate. So like all organizations, we have online options and then we have offline options. In online options, we have credit card, we have bank deposit, we have check cash pickup. अच्छा ये जो online option है ये जब आप TCF की website पे जाते हैं तो you would see a donate का button, वहां पे जाके आप अपना donation दे सकते हैं या जो P2P campaign link है उसके अंदर आप दे सकते हैं. For offline you can have a pledge card or you can have a bank deposit. मैं इसको further आगे explain करती रहूंगी. सबसे पहले P2P campaign को हम समझ लेते हैं. P2P campaign is basically the link that you can share anywhere in the world through your WhatsApp, email or Facebook. ठीक है ये बहुत ही सिंपल सा लिंक है. आई थिंक सम चैप्टर्स ने इस लिंक को यूटिलाइज करना भी शुरू कर दिया है तो वॉलंटियर्स वुड हैव एक्वेंटेड देमसेल्फ्स विद इट. जिन्होंने नहीं किया है मैं उनके लिए रिपीट भी कर देती हूँ कि ये एक लिंक है
ये लिंक आपके चैप्टर हेड्स आपसे शेयर कर रहे होंगे. इफ यू थिंक यू एज अ वॉलंटियर हैव अ ग्रुप ऑफ पीपल हु वुड वांट टू डू वन क्लासरूम, यू कैन ऑलवेज हैव योर सेपरेट लिंक. ऑल यू वुड नीड टू डू इज यू वुड नीड टू डिस्कस इट विद योर वॉलंटियर विद योर चैप्टर हेड एंड दे विल गेट बैक टू यू ऑन इट एंड हाउ इट्स गोइंग टू वर्क. पी2पी कैंपेन में हमारे पास जो है वो एक इस तरह का फ्रेमवर्क आपको वेबसाइट पे नजर आता है जहाँ पे आपका टाइटल होता है. द टाइटल बेसिकली इंडिकेट द कॉज दैट यू आर सपोर्टिंग. द पिक्चर इज ऑल्सो गिव द शेप और आइडेंटिटी टू योर कैंपेन. इट कुड बी योर पिक्चर, योर ग्रुप पिक्चर, एनी काइंड ऑफ पिक्चर दैट टॉक्स अबाउट द कैंपेन पर्पस. देन आप एक टारगेट सेट करते हैं, जैसे कुछ चैप्टर्स ने अपने लिए स्कूल का टारगेट ऑलरेडी सेट किया हुआ है. This bar that you see here, the green bar, it shows how much money you have raised. So let's say this campaign that I'm showing you was targeting this classroom, which was 420 at that point in time. And as of now, this campaign has achieved 3 lakh plus ka amount. Then you see the PKR. This is the basically scorable option. So agar koi outside Pakistan donate kar raha hai, ya apne dollar account se donate kar raha hai, ya kisi aur foreign account se donate kar raha hai, they can select it. And then they can go to donate. जब आप P2P कैंपेन में जाते हैं आपके पास तीन ऑप्शन होते हैं. एक है ऑनलाइन जिसमें आप क्रेडिट कार्ड के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं. एक एक अकाउंट डिपॉजिट. TCF के पास कुछ बैंक अकाउंट्स हैं जो उनके पास TCF एज अ बिलर रजिस्टर्ड है. अगर आपका बैंक अकाउंट उन बैंक अकाउंट्स में है तो आप उसके तहत भी डोनेट कर सकते हैं. और तीसरा एंड मोस्ट इजीएस्ट ऑप्शन इज द चेक पिकअप ऑप्शन. पहले हम कर लेते हैं अकाउंट डिटेल का. अगर आप अपना ऑनलाइन चूज करते हैं वो आपको HBL के गेटवे की तरफ लेके जाएगा जहां पे आप अपने क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स डालेंगे. एंड एट द एंड ऑफ द डे यू विल गेट अ कंफर्मेशन रिसीव कि आपकी अमाउंट या आपका जो भी डोनेशन अमाउंट है वो रिसीव हो गया. जब आप दूसरे इसमें जाते हैं अकाउंट डिपॉजिट में तो वो आपको वो बैंक अकाउंट सिखाता है जिसमें TCF एज अ बिलर रजिस्टर्ड है. आप उस बैंक अकाउंट को क्लिक करते हैं. आप जैसे ही क्लिक करते हैं TCF आपको एक ईमेल देता है आपके बैंक अकाउंट के इंटरनेट बैंकिंग के लिंक का जिस पर जाकर आप अपनी ट्रांजैक्शन करते हैं. देन यू कम बैक टू द पेज. वो आपको एक और लिंक देगा अपनी उसी ईमेल पे जहां पर जाकर आपका एक रेफरेंस ट्रांजेक्शन नंबर होता है. आप वो ऐड करेंगे. जब आप वो ऐड कर लेंगे तो वो अमाउंट आपके कैंपेन में टैग हो जाएगी. बट डायरेक्ट डिपॉजिट क्योंकि बैंकिंग की जो है वो क्वेरीज पॉलिसीज चेंज होती रहती है. वी ऑल्सो रेकमेंड कि अगर आप बैंक डिपॉजिट कर रहे हैं तो एहतियातन अपने चैप्टर हेड को या हेड ऑफिस में हमारे पास उसामा होते हैं और माई सेल्फ अपनी अकाउंट डिपॉजिट की स्टेप जरूर शेयर करें. अगर वो ऑटोमेटिकली टैग ना हो तो हम उसको मैन्युअली टैग कर दें. इवन इफ यू शेयर अ सिंपल SMS दैट इंडिकेट्स दैट यू हैव मेड अ पेमेंट थ्रू योर बैंक डिपॉजिट देन वी कैन ऑलवेज वर्क ऑन दैट एस्पेक्ट. लास्ट बट नॉट द लीस्ट हमारे पास जो है वो चेक और कैश पिकअप का ऑप्शन होता है. अगेन उसमें आप अपनी इंफॉर्मेशन डालते हैं, कंफर्म करते हैं. एक चीज मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहती हूँ कि हमारे पास चेक और कैश मंथली बेसिस पे 5,000 की लिमिट है कि अगर वो अमाउंट 5,000 का होगा तो मंथली बेस पे वो या उससे बड़ा होगा तो मंथली बेस पे वो पिक हो सकता है. इनकेस कि वो अमाउंट लेट्स से आपका डोनर है वो 1600 अ मंथ कर रहा है और वो जो है ना ही बैंक के थ्रू आपको डोनेशन दे सकता है ना ही ऑनलाइन दे सकता है पिकअप, तो उनके लिए बेहतरीन ऑप्शन ये होगा कि वो क्वार्टरली बेसिस पे पिकअप की रिक्वेस्ट कर लें. ये हम अपनी एंड से एडजस्ट कर लेते हैं बट आपको इसलिए बता रहे हैं कि ये एक्सपेक्टेशन डोनर को नहीं देना कि 1400 या 1600 पर मंथ हम पिक कर सकते होंगे. वी हैव अ लिमिटेशन बिकॉज पिकअप की भी एक कॉस्ट होती है, वो पेट्रोल राइडर उसकी अपनी एक कॉस्ट होती है. So for us, 5,000 is the limit that we have kept, jiske beyond hum monthly payment pick nahi kar sakte. However, if some donor is doing support a child, they want to get it picked, we can pick it on a quarterly basis. Then hamare paas jo offline mein option hota hai, wo pledge card ka hota hai. Yahan pe chuke hamare paas zyadatar jo hai, wo naye volunteers hai, main aapko bata dun, offline mein hamare paas do category hai. एक कैटेगरी में यह है कि आप डायरेक्ट डिपॉजिट कराएं. नाउ लेट्स से कि यू गो टू पी2पी कैंपेन बट पी2पी कैंपेन के डायरेक्ट डिपॉजिट में आपका बैंक मौजूद नहीं है या फॉर सम रीजन आपका इंटरनेट बैंकिंग नहीं चल रहा है. यू कैन गो टू एनी बैंक जहां पे TCF का अकाउंट हो, आप उनकी डिपॉजिट वहां पर करवा कर अपने चैप्टर हेड को या हम में से किसी एक को वो डिपॉजिट स्लिप विद डोनर इन्फॉर्मेशन भेज देंगे तो हम उसको आपकी कैंपेन में टैग कर देंगे. Direct deposit is one of the very most used
a way of donating, because I feel like donors are comfortable when they go to the bank, submit it themselves, or they go to the internet banking. But जब उसके receiving का होता है, क्योंकि हर bank में cash management system नहीं होता, तो donor identify नहीं हो सकता है. उस identification के लिए जरूरी ही होता है कि आप उसकी direct deposit की slip हमें भेज दें, donor details के साथ, chapter details के साथ, ताकि हम आपके chapter या आपकी campaign में उसको tag कर सके, और साथ साथ donor को हम उसकी receipt दे सके. दूसरा option ये है कि you can always post check. हम कैश पोस्ट करने को रिकमेंड नहीं करते बिल्कुल भी. आप चेक पोस्ट कर सकते हैं TCF के हेड ऑफिस में, अगर आपका डोनर खुद ही कंफर्टेबल है, वो खुद चाहता है कि वो अपना चेक पोस्ट करे, तो ये ऑप्शन भी हमारे पास है. हेड ऑफिस का आप एड्रेस यहाँ पे नोट कर सकते हैं, एंड यू कैन सेंड इट टू अस. यू कैन ऑलवेज रिक्वेस्ट द पिकअप ऑप्शन बाय फोन एज वेल. आप हमें कॉल कर सकते हैं, हमारी लैंडलाइन पर कॉल कर सकते हैं. इट्स जस्ट कि मेक श्योर जो भी डोनर कॉन्टैक्ट कर रहा हो वो हमें एट द एंड ऑफ द डे बता दें कि ठीक है दिस चैप्टर आई बिलोंग टू दिस चैप्टर, या आप एज अ वॉलंटियर अपने चैप्टर हेड के थ्रू हमें ये इन्फॉर्म कर दें कि ये हमारा चेक या ये मेरे डोनर का चेक आपके ऊपर पास पोस्ट हो रहा है या डिपॉजिट हो रहा है, और उसको हम फिर आपके कैंपेन में काउंट करें. हमारे पास होते हैं प्लेज कार्ड. तो व्हेन यू विल नेक्स्ट वीक हम आप लोग सबको जो है एक फोल्डर पोस्ट कर रहे होंगे जिसमें ज़कात सर्टिफिकेट, शरिया कंप्लायंस सर्टिफिकेट, कुछ फ्लायर्स होंगे TCF के, जो आपको ऑफलाइन यानी जब आप 1-to-1 लोगों से मिल रहे हैं तो डोनेशन कलेक्शन में हेल्प करेंगे. उसमें एक चीज होती है प्लेज कार्ड. प्लेज कार्ड इज बेसिकली इट्स मोर लाइक अ फ्लायर विच टॉक्स अबाउट TCF. जो सारे TCF की जरूरी इंफॉर्मेशन होती है उस प्लेज कार्ड में आपको मिल जाएगी. वी हैव क्रिएटेड दिस ऑप्शन कि अगर आप किसी को प्लेज कार्ड दे रहे हैं और वो आपको रिटर्न कर रहा है, तो मेक श्योर कि आप अपना प्लेज कार्ड का, बिकॉज एवरी वॉलेंटियर विल गेट अ नंबर ऑफ प्लेज कार्ड, तो आप बता दें कि अगर वो एक पहला प्लेज कार्ड है, दूसरा प्लेज कार्ड है, तीसरा प्लेज कार्ड है, अपने चैप्टर का नाम बता दें, अगर आपके चैप्टर के अंदर टीम्स फॉर्म हुई भी है तो उस टीम का नाम बता दें और अपना नाम बता दें. अच्छा, प्लेज कार्ड का जो ये परफोरेटेड एरिया होता है, ठीक है, इसमें हमारे पास पहले दो ऑप्शन हुआ करते थे जिसमें क्रेडिट कार्ड भी हम नंबर ले लेते थे. Now the bank policies have changed, so we will not be taking any credit card number on any kind of the paper material. हमारे पास जब renew होगा, we were going to change it and we're going to remove it. But right now, क्योंकि वो design final नहीं थी and I really have to give some kind of sketch for it, तो मैंने इसको हटा दिया है. Pledge card में जो हमारे पास option होगा वो check या cash pickup का ही option. लेकिन उसके अलावा उसमें ऑनलाइन वगैरह के भी ऑप्शंस हैं, तो योर डोनर कैन इंडिकेट दैट दिस इज एन ऑनलाइन क्रेडिट कार्ड या डायरेक्ट डिपॉजिट है, तो ऑप्शंस हम इसमें अपडेट करके आपको दे देंगे. एंड वी विल गोइंग टू गिव अनदर एक्सप्लेनेशन ट्रेनिंग फॉर द प्लेज कार्ड एज वेल टू योर चैप्टर्स, एंड योर चैप्टर्स कैन ऑलवेज शेयर इट. लास्ट बट नॉट द लीस्ट, हमारे पास बहुत सारे वॉलंटियर्स ऐसे आए हैं पास्ट में जिनके फ्रेंड्स एंड फैमिली मेंबर्स लिव आउटसाइड पाकिस्तान एंड दे वांट टू डोनेट इन देयर कंट्री सो दैट दे गेट द टैक्स बेनिफिट. अच्छा, पहली बार P2P कैंपेन वैसे वर्ल्ड वाइड आप यूज कर सकते हैं, लेकिन इट बिलोंग्स टू पाकिस्तान, राइट? तो अगर कोई छोटा मोटा अमाउंट होता है तो मेरा ख्याल में लोगों को इतना मसला नहीं होता, बट लेट्स से समबडी वांट्स टू डोनेट अ क्लासरूम, एंटायर क्लासरूम फ्रॉम USA, देन आई एम श्योर दैट पर्सन वुड लुक फॉर tax return or something like that. So don't worry about it. We have all these options available. Hamare paas kuch around, these are I think 6 chapters jahan par hamare paas websites hain. Chapters zyada hain lekin ye registered websites hain jahan pe agar aapke donor donate karenge they will be eligible for the tax return in their country. What you will have to do is ke let's say agar Tahira ke ek donor hain jo UK mein hai, theek hai, unhone UK ki website pe payment ki. What we would need is कि जो वो confirmation email आती है वो आप हमें forward कर दें. Tahira would should the donor should forward it to Tahira and Tahira should forward it to us. We will going to make sure कि वो जो amount आपके reference के through UK की website पे गई है वो आपकी campaign में tag हो जाए. So don't worry about it. It's a very simple process. It might looks a little difficult, but we do have these options so that हम जितना लोगों को tax के हवाले से facilitate कर सकें हम करें. लास्ट बट नॉट द लीस्ट, आफ्टर द पेमेंट टूल हम आपको कुछ टूल्स प्रोवाइड करेंगे जिसके थ्रू हम आपसे कम्युनिकेट कर रहे होंगे. एक तो आपकी टीम मीटिंग्स है, तो वी रियली वॉन्ट यू, इट्स अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू टू अटेंड योर चैप्टर मीटिंग्स, क्योंकि चैप्टर मीटिंग्स में बेसिकली आपकी गोल सेटिंग हो रही होगी. एनी काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन दैट यू नीड फ्रॉम TCF, योर चैप्टर हेड्स इज बेसिकली द काइंड ऑफ अ मीडियम थ्रू विच इट गेट्स टू अस.
तो वो मीटिंग जरूर आप अटेंड कीजिए. दूसरा, जो भी हमारे पास कैंपेन्स रन कर रही होंगी, TCF runs different campaigns from their side as well. We want you to run that campaign along with your campaign link so that you can get more donors through WhatsApp. So, वो सारी चीजें हम WhatsApp पे आपसे share करेंगे. जो भी training, especially जो mandatory trainings होंगी, उसके लिए हम आपको email भी कर रहे होंगे, WhatsApp पे आपको invitation भी दे रहे होंगे. So, these are the three ways through which we would be communicating. इसमें मुझे एक और भी चीज ऐड करनी थी. नाउ जूम वुड बी आवर इंटरफेस, क्योंकि प्रीवियसली हमारी जो भी मीटिंग होती थी वो फेस टू फेस होती थी, बट नाउ जूम इज वन मीडियम थ्रू विच वी वुड बी कम्युनिकेटिंग. सेकेंड इज द फंड रेजिंग बिट. अच्छा, फंड रेजिंग में हम आपको प्लेज कार्ड्स देंगे सो दैट व्हेन यू मीट पीपल ऑफलाइन. प्लेज कार्ड का सबसे बड़ा एडवांटेज जो हमें अभी तक मिला है वो ये है कि द पर्सन हु मेड अप देयर माइंड टू डोनेट वो उसी वक्त आपको फिल कर दे दें. Because if person would take some time to think, so usually wo baat pe reh jaati hai. So when you go for an employee engagement session, if you go for a very, you know, small group corner meeting aap kar rahe hain, to wahan pe pledge card is more visible. You can always share your online campaign with them on their smartphone and they can, you know, donate online as well. But keep both options so that, you know, jo jisme comfort ho uske lihaz se wo aapko donation de. दूसरी चीज, हम आपको फ्लायर्स प्रेजेंट करेंगे जो कि हार्ड कॉपी में भी होंगे और सॉफ्ट कॉपी में भी होंगे. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट लिंक फॉर यू गाइस. इस ड्रॉपबॉक्स लिंक में हम जितने भी प्रेजेंटेशंस आपको दे है अब तक, जितनी भी हमने आपसे कोरेस्पोंडेंस की है, प्लेज कार्ड की सॉफ्ट कॉपी हो गई, वीडियोस हो गई, देयर इज अ आइडिया बुक जिसमें हमने डिफरेंट फंड रेजिंग आइडियाज शेयर किए हुए हैं, वो सब आपको इस ड्रॉपबॉक्स लिंक पे मिलेगा. Again, your chapters will share that link with you, as well as hum ye again chief ko ki presentation us Dropbox mein Monday tak upload kar denge, so you can always go through it and get idea from that. So this is it from my side. If you guys have any questions, concern, I would again repeat the same thing ke ye jo ways to donate hai, jab aap practically cheezon ko karenge tab aapko zyada samajh aa rahi hongi. You would have more questions perhaps. I have tried to address as many questions as possible, but now I want to open this floor for you guys to have questions. Because we have around 48 people, to make it more organized, I would request jiske paas bhi sawalat hain wo apna haath uthaye. Hum aapka naam lenge, unmute yourself, if you can please show your video as well and go ahead with the question. So the floor is open for anyone, everyone, please start asking questions. किसी के पास कोई सवाल नहीं है? आपने इतनी अच्छी प्रेजेंटेशन दी है, सो मेरा कुछ सोच के सवाल की जरूरत ही नहीं मेरे साथ. I think I would encourage chapter heads to address questions that are usually coming from the volunteers' end that you want us to share with the group. Yeah. And you can always ask question other than the things we discussed but is relevant to TCF. Okay, Rabia is clapping. Thank you, Rabia. Okay, Rabia has a question. Rabia, please go ahead, unmute yourself and let us know what is it. अच्छा, मैं वही आपने अभी क्योंकि मेंशन किया कि मेंबर्स के अगर कोई सवाल आए हों, तो मेंबर्स के वही सवाल आ रहे थे जो पिछली दफ़ा ट्रेनिंग में भी डिस्कस हुए थे कि हम 20-25 लोगों से बात कर चुके हैं और सिर्फ एक का जवाब आ रहा है. सो दे आर फीलिंग रियली, मतलब मुराल एकदम से डाउन हो जाता है ना, कि हमने इतने ही लोगों को कहा और सिर्फ एक ने बोला कि अच्छा चलो मैं एक बच्चे का दे देता. तो हाउ टू मेंबर्स को किस तरह आप वो मोटिवेट किया जाए. दूसरा सवाल, वो जो आप बात करनी थी कि मंथली पिकअप नहीं होता फॉर 5,000 एंड लेस, सो इफ देयर इज अ पर्सन जो क्वार्टरली बेसिस पे कह रहे हैं, तो वो वी विल हैव, हमें हर 3 महीने बाद याद दिलाना होगा, या अगर वो एक दफ़ा वो प्लेटफॉर्म साइन हो जाए क्वार्टरली बेसिस का तो वो ऑटोमेटिकली TCF हेड ऑफिस से ही उसको मतलब आ जाया करेगी कॉल या जो भी. मैं आपके दूसरे सवाल का जवाब पहले देती हूँ एंड फर्स्ट क्वेश्चन के लिए आई वुड रिक्वेस्ट संध्या टू कमेंट. तो जो भी हमारा रिकरिंग का डोनर है उसकी जिम्मेदारी डोनर सर्विसेज यानी TCF की है कि वो उनको रिमाइंड कराए. सो इवन इफ इट्स इन अ क्वार्टरली बेसिस, TCF वुड रिमाइंड द डोनर.
However, having volunteers sometimes, you know, give us that comfort level कि वो जो है easy feel करते हैं donor से बात करने के लिए, या अगर आपकी दोस्ती आ रही है तो उसमें अगर आपको remind कराना हो तो आप करा सकते हैं. But prime responsibility TCF की है, so don't worry about that. Once the donor come to TCF, it's no more a Bhagwan or volunteer donor, it's a TCF donor and they would get the treatment that they deserve. इसमें यार आप second question पे comment करना चाहेंगे? फर्स्ट क्वेश्चन. अच्छा देखिए, एक तो ये चीज है कि जो सबसे इम्पोर्टेंट उसमें ये है कि जब आप प्रेजेंटेशन देते हैं या कन्वर्सेशंस करते हैं उसमें मैं भी अपने उस पर जब कोई भी नई चीज कन्वर्सेशन या कोई प्रोडक्ट के हवाले से या कोई आइडिया के हवाले से करता हूँ, तो एक सबसे पहला जो एक्सरसाइज करनी चाहिए कि वो आप अपने आप को सेल करें सबसे पहले, और अपने आप को देखें सेल करके कि ये अपनी प्रेजेंटेशन रिकॉर्ड करें कि अगर TCF के बारे में दे रहा हूँ, एंड आस्क योरसेल्फ विल आई बाय फ्रॉम मी और नॉट. अगर मैं अपने आप को TCF सेल कर रहा हूँ तो मैं क्या लूँगा कि नहीं लूँगा. दूसरी चीज़ ये कि यू परसुएड पीपल बाय आस्किंग एंड यू डोंट परसुएड पीपल बाय टेलिंग. तो ये पिछली ट्रेनिंग उसमें भी हम लोग कई दफ़ा क्या करते हैं कि बात बाज़ दफ़ा नॉट ऑलवेज लेकिन बाज़ दफ़ा क्योंकि किसी का हर किसी का अलग अलग वो हो सकते हैं, बाज़ दफ़ा सिचुएशन अप्रोप्रिएट नहीं होती है कि जहाँ पे हम बात कर रहे हैं उसके हवाले से, तो वी हैव टू बी सेंसिटिव कि अगर कोई किसी की इमरजेंसी पे. अब कल एक वॉलंटियर परसों एक वॉलंटियर से मेरी बात होनी थी किसी से हवाले से, तो वो अपने बच्चे की यूनिवर्सिटी के एडमिशन के अंदर जो है वो फंसा हुआ था. अब मैं अगर ज़रा सा इनसेंसिटिव हूँ, मैं कहूँ नहीं यार अभी बच्चे की यूनिवर्सिटी का एडमिशन छोड़ो तो अभी बात करो मुझसे इसके बाद, सो आई लूज क्रेडिबिलिटी कि क्या यार इस आदमी को बिल्कुल मेरी फिक्र नहीं है कि ये इस तरह से करें. दूसरी चीज़ ये कि जो मैं प्रेजेंटेशन दे रहा हूँ उसमें बजाय इसके कि मैं कहूँगी जी TCF का मैं कर रहा हूँ ये कर रहा हूँ, आप जो है सवाल कर सकते हैं कि बाय द वे रबी मतलब डू यू गिव आउट ज़कात या आप डोनेशंस वगैरह आर यू सपोर्टिंग एनी चैरिटी, एंड लेट एंड खामोश हो जाए फिर उसके बाद लेट द अदर पर्सन टॉक, लेट हिम टेल यू एंड ही विल गिव यू लॉट ऑफ इनसाइट्स अबाउट हिज वे ऑफ डोनेशन हिज मोटिवेशन व्हाई ही गिव्स एंड व्हाई डज नॉट गिव. मतलब मैं कई दफ़ा लोगों को मिलता हूँ, मैं ईदी का कह देता हूँ, मैं वैसे नाम लेके उससे कर रहा हूँ ईदी को तो मैं बिल्कुल नहीं दूंगा मेरा फिलहाल फिलहाल एक्सपीरियंस ऐसा रहा, तो आपसे उसको ये पता चल जाता है कि अच्छा भाई फिलहाल ऑर्गेनाइजेशन को उनकी सर्विस की वजह से या उनसे इम्पैक्ट शेयर नहीं किया गया था या उनको थैंक यू नहीं किया गया था, उस तरह की बहुत सारी इंसाइट्स जो हैं वो आपको मिल जाती हैं बाज़ दफ़ा सिर्फ एक सवाल करने से. और एक सवाल जो मेरा फेवरेट क्वेश्चन है ना वो है Why? बहुत एक लफ्ज का सवाल है लेकिन आपको इसमें बाज़ दफ़ा बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो मिल जाती हैं. सो मेरा कोशिश ये होगी कि आप जो है ना पहले प्रस्पेक्टिव डोनर चाहे कितना ही करीबी दोस्त रिश्तेदार क्यों ना हो उसको पहले अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें कि उसकी मोटिवेशन क्या है. अब एक डोनर है, मैं अपने शुरू के वाक़ के एक एग्जाम्पल दूँ कि एक दफ़ा ऐसा हुआ कि डोनर जो है वो बात कर रहे थे उसका सदका डोनेशन की बात हो रही थी, मैं उनको ज़कात सदक़े का हवाले से बात कर रहा था कि उसे, तो उसने कोई 10 मिनट के बाद जो है कहा यार मुझे अभी ये सदका ज़कात का मेरा वो नहीं है, मुझे सिर्फ स्कूल की सपोर्ट के लिए बात करनी है, मुझे आप इसमें नहीं करें. सो अब मुझे भी ये पता चल गया कि अच्छा भाई इससे जो है वो आपने ज़कात की बात नहीं करी क्योंकि ये उसकी मोटिवेशन जो है देने की वो बहुत अलग है. वो जब बात की और सवाल किए तो उसने कहा मैं सिर्फ एजुकेशन, मुझे लगता है वो पाकिस्तान का फ्यूचर है और वो पाकिस्तान का फ्यूचर जो है वो एजुकेशन ही से हल होगा, और TCF मेरे हिसाब से एक क्रेडिबल इदारा है, मैं इस वजह से दे रहा हूँ. तो यू डोंट पुश के फिर आप सदका ज़कात दें, लेकिन एक इंसान है जिसकी मोटिवेशन सदका ज़कात है और उसके लिए सिर्फ क्रेडिबल इदारा हो, और वो क्रेडिबल इदारा जो है वो TCF भी हो सकता है, वो इंडस भी हो सकता है, वो ईदी भी हो सकता है या कोई भी हो सकता है. तो राबिया पहले आ गई, मैंने राबिया को ज़कात दे दी, XYZ पहले आ गया, मैंने उनको पहले ज़कात दे दी. तो मेरे लिए ये था कि भाई मुझे ये पता है क्रेडिबल इदारा, अब वो चाहे एजुकेशन में जाए, वो हेल्थ में जाए,
यतीम को जाए, यसीर को जाए, मुझे उससे ज्यादा, टू बी ऑनेस्ट, मेरे लिए ज्यादा नहीं है। मेरे ऊपर 1,00,000 रुपए ज़कात लगती थी, मैंने ज़कात निकाली। तो फिर आप उससे डिफरेंट आप तरीके से बात करें। चौथी चीज ये कि 100%, जैसे कि अब्बास ने भी ट्रेनिंग में बताया था, ये मेरा अपना 20-22 साल का तजुर्बा भी है कि आप अगर 25 के पास जाएंगे तो 25 आदमी आपको कभी भी हाँ नहीं कहेंगे। तो एक हेल्दी जो परसेंटेज क्लोजिंग की है वो दैट इज कंसिडर्ड टू बी एनीवेयर बिटवीन 20-30%। सो 20-30% अगर आप क्लोज कर रहे हैं तो यू आर डूइंग अ गुड जॉब, डिसेंट जॉब। अगर आप 30 से ऊपर जा रहे हैं तो यू आर अबव एवरेज, आप बहुत एक्सेप्शन काम कर रहे हैं। लेकिन 20-30%, तो आप 10 आदमियों से, सो कन्वर्सेशन करना बहुत ज़रूरी है। आपका जो एक वो है कि नंबर ऑफ कन्वर्सेशन कंसिस्टेंट होनी चाहिए। एक दिन में 25 आदमियों से बात नहीं होनी चाहिए। आप रेगुलर, आप टाइम अपना स्लॉट एक रखें कि हर ट्यूजडे को, हर वेडनेसडे, हर सैटरडे, जो भी दिन आपके लिए कन्वीनियंट है, आई विल मेक 10 कॉल्स, जो भी आपका नंबर है, और वो मैं कंसिस्टेंटली करूँगा मैं, और फिर मैं एक प्रोफाइल पे करूँगा। अब एक चीज़ इस तरह से भी है कि मैं कहीं गलत प्रोफाइल से तो नहीं मांग रहा हूँ, कि मतलब एक स्टूडेंट है ए लेवल्स का, मैं उससे कह रहा हूँ यार एक बच्चा 1600 का सपोर्ट करो, क्या मेरी खुद पॉकेट मनी 3,000 रुपये आप 1600 मुझसे ले लेंगे? तो अब क्या मैंने 12 स्टूडेंट से बात की और उन्होंने किसी एक ने भी मुझे हाँ नहीं किया? सो दैट इज़ एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट। सो प्रोस्पेक्ट की एक डेफिनेशन जो है वो कहलाती है मैन। मैन इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये लिख भी लीजिएगा आप लोग। मैन होता है कि एनीवन हु हैज मनी, एनीवन हु हैज अथॉरिटी एंड एनीवन हु हैज नीड। मैन, ये तीन चीजें बहुत जरूरी। सो मेरे पास पैसा है लेकिन मेरे पास अथॉरिटी नहीं, क्योंकि मेरा डिसीजन मेरी बीवी लेती है या मेरा मियाँ लेता है। पैसे तो दे देता है मेरा मियाँ मुझे, लेकिन मुझे इजाजत नहीं है ज़कात देने की जब तक मैं उससे पूछ ना लूँ, तो मेरे पास अथॉरिटी नहीं। एंड तीसरी चीज़, तो अगर मेरे पास मनी भी है, अथॉरिटी भी है, लेकिन नीड नहीं है, मैं देना नहीं चाहता पैसा, मुझे या मैं दे चुका हूँ ऑलरेडी, अब मुझे ज़रूरत नहीं पैसे। सो ये तीन चीज़ें जो है वो ज़रूर देखें जब आप प्रॉस्पेक्ट के पास जा रहे हो कि क्या ये तीन चीज़ें इस आदमी के पास हैं। सो करने को ये, मैं राह चलते 15 चौकीदारों से बात करूँ, बेचारा वो खुद अपनी ज़िंदगी एक मुश्किल तरीके से गुजार रहा है, मैं सकूँ कि किसी बच्चे को सपोर्ट कर, भाई मेरे तो खुद ज़रूरत है सपोर्ट की, आप मुझसे कैसे सपोर्ट करें? सो ये अगेन मैं एक्सट्रीम एग्जांपल्स दे रहा हूँ, आई एम श्योर आपके वॉलंटियर्स ने ऐसा नहीं किया, मैं बट एक्सट्रीम इसलिए दे रहा हूँ ताकि समझ में ज़रा ज़्यादा आसानी से। तो ये 3-4 चीज़ें हैं, आपकी प्रेजेंटेशन, सी आप प्रेजेंटेशन जो है वो दे रहे हैं आईने के सामने, आपके पास मोबाइल फ़ोन है, रिकॉर्डिंग करें ताकि देखें कि आपकी प्रेजेंटेशन अच्छी है। आप घबरा के, डर डर के तो हम नहीं मांग रहे कि वो राबिया क्या आप एक बच्चा सपोर्ट करेंगे, सो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। दूसरा कि आप आस्क कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, तो आप जब पूरी प्रेजेंटेशन देने के बाद आस्क नहीं करेंगे, 60-70% ऑफ द टाइम यू विल नॉट गेट दैट डोनेशन, आई गारंटी यू दैट। सो यू हैव टू आस्क। सो आस्क कब करनी है? व्हेन यू नो दैट यू हैव प्रोवाइडेड इनफ इंफॉर्मेशन अबाउट TCF, अबाउट द बेनिफिशरीज। जब आपको लगे कि आपने इतनी इन्फॉर्मेशन दे दी है, गो फॉर द आस्क। आपने बहुत लंबी कहानी सुनाने के बाद भी आस्क नहीं करनी है, और आपने सिर्फ कहा कि TCF का एक इदारा है, 1600 स्कूल चलाता है, लाइए 1600 रुपए, तो वो कहेगा किस बात के 1600, तो ऐसा नहीं है। तो आपको थोड़ा सा डिटेल्स करनी होगी। तीसरी चीज, आस्क द राइट क्वेश्चंस। क्वेश्चंस आपके जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। क्या मोटिवेट करता है आपको, क्या क्राइटेरिया है, आप जब कोई ऑर्गेनाइजेशन चुनते हैं तो आप क्या क्राइटेरिया चूज करते हैं, कौन सा कॉज आपके नज़दीक जो है वो ज़्यादा करीब है, क्यों है नज़दीक आपकी ये कॉज, आपको क्या लगता है इससे पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा, कम्युनिटी को क्या फ़ायदा होगा? मतलब आप भाई भूखे को आज एक दिन खाना खिला देंगे, वो तो कल फिर एक भूखा आ जाएगा, तो हाउ आर यू बेनिफिटिंग द सोसाइटी? तो इस तरह से आप थॉट प्रोवोकिंग क्वेश्चंस कर सकते हैं, एंड देन यू टॉक अबाउट TCF, एंड देन यू टॉक अबाउट। सो ये 3-4 चीज़ों का बहुत बहुत ज़्यादा ख्याल रखना जो है वो ज़रूरी है। और इंशाल्लाह हम एक और फंडरेजिंग से रिलेटेड ट्रेनिंग भी करेंगे, और उसमें वी विल गिव मोर डिटेल्स। सॉरी मैंने सवाल का जवाब जरा थोड़ा लंबा खींच लिया, लेकिन आई थॉट इट्स इम्पोर्टेंट सबके लिए। जी, आप जब कुछ लोगों से मिलेंगे तो बहुत सारे लोग हमारी कम्युनिटी में ऐसे हैं जो मंथ के पहले हफ्ते में जब उनके पास खर्चे और अखराजात और तनख्वाह या चीज़ें आती हैं
उस वक्त हिसाब कर रहे होते हैं, कुछ लोग क्वार्टरली करते हैं हिसाब, तो बाद लोगों से आपको ये भी पता कि व्हेन कैन आई कॉन्टेक्ट यू, कुछ लोग कहते हैं कि जी मैं रमजान में सिर्फ ज़कात निकालूंगा, आप मुझे उस वक्त कॉन्टेक्ट कीजिएगा, या रजब में करता हूँ, इस तरह के भी बहुत सारे लोगों को आपको ये सवाल भी कभी पूछना पड़ता है कि वो किस वक्त उनके लिए सूटेबल आसान होता है, तो उनके पास उस वक्त अपनी डायरी में नोट कर लें, रिमाइंडर लगा लें, एंड मेक श्योर यू गेट देम अ डे बिफोर नॉट अ लेटर, बिकॉज बहुत लोग बड़े प्रॉम्प्ट होते हैं, उन्होंने एक टाइम तय किया होता है निकाला, कह लें जी मतलब तो वो आपने कॉन्टेक्ट ही नहीं किया, कल मैंने दे दिया सबको जो आने वाले थे, खड़े थे मेरे पास लाइन लगाए, तो वो भी बड़ा इम्पोर्टेंट है. थैंक यू सो मच. हैव मोहम्मद उवैस, उनका हाथ उठा हुआ है. मोहम्मद उवैस, प्लीज गो अहेड विद योर क्वेश्चन. जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत अच्छा रहा सेशन आज का. लास्ट मेरा इवन थर्ड मेरे प्रोग्राम में, ये थर्ड साइकिल है, और मुझे क्वेश्चन नहीं था कि मैंने लास्ट टाइम भी कंटिन्यू किया था, जब कंटिन्यू खत्म हो गई थी साइकिल तो आपने फीडबैक लिया था, क्योंकि अभी मेरे प्रोस्पेक्ट्स वही हैं जिनको मैं पैसे ही मांग रहा हूँ, तो वो वही पूछ रहे हैं कि आपको जो हमने फीडबैक दिया था उस पर क्या उन्होंने टीसीएफ वालों ने कुछ क्या चेंजेस लाए हैं, कुछ प्रोसेस क्या इम्प्रूव किया है, तो मुझे आप बताएंगे जो आपने फीडबैक लिया था उसके बाद आपने क्या चेंजेस किए हैं प्रोसेस में या कोई टूल्स में. वैस मुझे पता नहीं है एग्जैक्टली क्या फीडबैक के हवाले से आप बात कर रहे हैं, लेकिन कोई भी अगर आपने एनी चेंजेस आपने फीडबैक के बेसिस पे, हमने बहुत चेंजेस जो हैं वो अब आप ही बागवान प्रोग्राम के हवाले से पूछ रहे हैं या आप टीसीएफ के हवाले से पूछ रहे हैं. बागवान देखिए, बागवान के हवाले से सॉल्यूशन है, जैसे मैं आपको यहाँ पे हाईलाइट भी कर दूं, जैसे जी जी मोस्टली मेरे जो कोलिग्स हैं वो प्राइवेट सेक्टर से, और उन्होंने जो पेमेंट की थी ऑलमोस्ट कुछ ने तो क्रेडिट कार्ड से की थी, तो वो क्योंकि वो इन सैलरी पे है तो वो चाहते हैं कि टैक्स सर्टिफिकेट भी मिले, तो उस पर भी उन्होंने कोई फीडबैक दिया था, वो मैंने मेंशन भी किया था वहीं पे, मगर उस पर भी अगर आप बात बता दें कि जैसे वो चाह रहे थे कि अगर जैसे यू सपोज करें सेलुलर किसी कंपनी है यू फोन, उसको आपको टैक्स सर्टिफिकेट चाहिए तो आप उसकी वेबसाइट पर जाते हैं, आपको सर्टिफिकेट मिला जाता है, मगर यहाँ पे अगर टीसीएफ में आपको चाहिए तो आपको कॉल करनी पड़ती है, दो तीन दिन इंतजार करना पड़ता है, तो वो भी कहते हैं अगर आप भी ऑटोमेट कर दें इसको टीसीएफ में लगा दें, जिसने भी कंट्रीब्यूट किया है वो टीसीएफ की वेबसाइट पे जाके टैक्स सर्टिफिकेट डाउनलोड करे तो अच्छा हो जाएगा, एक सजेशन यही थी, बाकी भी हैं वो अगर आप कहें तो मैं आपको बात बता सकता. जी बिल्कुल आप दे दीजिएगा. अभी फिलहाल जहाँ तक मेरे इल्म में है अवैस, टैक्स सर्टिफिकेट जो है वो इफ आई एम नॉट मिस्टेकन साल के आखिर में एक लेटर ऑटो जनरेटेड जाता जरूर है जो मिल जाता है, लेकिन और दूसरा ये होता है कि जो हम रसीदें देते हैं वो उसमें भी मेंशन होता है मेरे ख्याल से नीचे कि ये टैक्स डिडक्टेबल है, वो रसीद अपनी जो है वो उसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट वेबसाइट पे डाउनलोड होना जो है वो मेरे ख्याल से अभी शायद नहीं है, बट आई विल जस्ट मेक अ नोट ऑफ इट, मैं इसको जो है आगे जो है. कैन आई ऐड समथिंग? जी जी. Can I add something? अच्छा, एक तो आपकी बात ठीक है संध्यार के जो आपकी जो मंथली कंट्रीब्यूशन है उसके साथ जो उसकी रसीद होती है उसके अंदर ये चीज टैक्स रिबेट का सर्टिफिकेट वो मेंशन होता है, और जो सैलरीड पर्सन है दे कैन नॉट क्लेम दैट टैक्स रिबेट लमसम के जून में जब आप टैक्स रिटर्न कर रहे हैं तो तभी आपको मिलेगा, आपको दो दो तीन तीन महीने बाद जो है जो रसीदें वो आपको अपने फाइनेंस में जमा करानी होंगी, तब वो आपको उसी तरह उस पर रिबेट आपको कैलकुलेट करेंगे. बाय एंड लार्ज ऑर्गेनाइजेशन जो है वो बाय द एंड ऑफ द ईयर जो है कि जून में या आप मई में जमा कराएं तो वो नॉर्मली इंटरटेन नहीं करती, आपको क्वार्टरली जो है उनको जमा कराना होगा, तो एक साथ सर्टिफिकेट लेने का सैलरीड पर्सन के लिए मैं बात कर रहा हूँ फायदा नहीं होता, इट इज बेटर कि आप क्वार्टरली जो है आपके तीन जो रसीदें वो आपने जमा करा दी अपनी. थैंक यू. अच्छा ये बात आपकी सही, कुछ ऑर्गेनाइजेशंस में ऐसा होता है कुछ में एक साथ भी करा दें तो हो जाता है, अगेन वो फाइनेंस जो है कितने अच्छे ताल्लुकात हैं आपके या वो कितने खुश मिजाज किस्म के आदमी हैं उस पे डिपेंड करता है, वरना दोनों चीजें हो जाती हैं दोनों उसमें. Can I add something here, Isfandiyar? यहाँ पे अगर हम ये कि पेमेंट दे रहे होते हैं, जैसे मेरी पेमेंट मंथली जाती है तो मंथली मेरे पास लेटर आता है टीसीएफ का कि कितने पैसे मैं उनको डोनेट कर रही हूँ, उसमें लिखा हुआ होता है, तो अगर मैं उसको अपने पास जो है वो रिकॉर्ड में रखूँ तो जब मैं टैक्स फाइल कर रही होती हूँ तो मैं उसको आगे शो कर सकती हूँ. ये दोनों चीजें, लेकिन ये जो अवैस का वेबसाइट पे था कि एक साथ है वो अभी अवेलेबल नहीं है. आई विल डेफिनेटली, लेकिन अवैस एक चीज मैं ये बताऊँ कि
हमारे पास जो फीडबैक आते हैं उसमें हम बहुत गौर पॉज करते हैं और उसमें बहुत सारी चीज़ें इम्प्लीमेंट होती हैं। बागबान का ही मैं आपको क्लासिक एग्जांपल दे दूं कि जो शक्ल बागबान की साइकिल वन में थी और जो शक्ल आज है उसमें बहुत चेंजेस और बहुत चीज़ें जो हैं वो बेहतरी की तरफ आई हैं, और वो बेहतरी आप ही लोगों की, उससे हमारा तो उसमें दो आने भी उस तरह से हेड ऑफिस के उस तरह से कंट्रीब्यूशन नहीं है। 90% 95% जो चेंजेस हैं वो आप ही लोगों के रिकमेंड किए हुए हैं। हाँ, ये ज़रूर है कि 100% जो आपने कहे हैं वो नहीं होते हैं और 100% पॉसिबल भी नहीं होता है। बाज़ दफ़ा वो विजन के साथ वो रिकमेंडेशन अलाइन नहीं होती, बाज़ दफ़ा बैंडविड्थ का इशू होता है कि हमारे पास वो आइडिया बहुत ज़बरदस्त होता है लेकिन हमारे पास अभी करंट आज की तारीख में वो रिसोर्सेज नहीं है कि हम उसको लगा सकें। पास की कॉस्ट इतनी ज़्यादा होती है इस वजह से हम नहीं कर पाते हैं, सो मुख्तलिफ रीजन, लेकिन जो चीज़ें आराम से हो सकती हैं और वो बेनिफिशियल हैं फॉर द वॉलंटियर्स, फॉर द बेनिफिशरीज एंड फॉर द ऑर्गेनाइजेशन एंड फॉर द प्रोग्राम, हम करते हैं। और इसमें प्लीज़ आप लोग हाथ उठा के गवाह बता दीजिएगा कि आप लोगों के रिकमेंडेशन जो हैं वो, या भी मेंटीमीटर जो है ये वॉलंटियर इनिशिएटिव है जो भी हमने किया है, ये हमारे, मुझे नाम भी नहीं पता था कि मेंटीमीटर जो है ये कोई चीज़ एग्जिस्ट करती है दुनिया के अंदर। तो ये वॉलंटियर लेड इनिशिएटिव था कि क्वेश्चंस के थ्रू जो है ये सोएब और खालिद साहब जो हैं दे रिकमेंडेड एंड वी इंप्लीमेंटेड। Isvandya, I think Tahira wants to ask a question and then we have couple of questions on the chat box, we'll go from there. Acha, Shahryar ne bhi apna haath uthaya hai, so let's go Tahira, Shahryar and then we'll address the questions that are on the chat box. अच्छा, हमारे यहाँ ऐसा है कि बहुत से लोग पूछते हैं कि क्या 1600 से कम अगर कोई देना चाहता है तो उससे हम डोनेशन ले सकते हैं। पहली चीज तो ये कि क्या 1600 जरूरी होते हैं, इसका जवाब दे दीजिए स्पंदिया। दूसरा ये कि जो आप बता रहे हैं कि क्लासरूम अगर कोई सपोर्ट करता है मंथली बेसिस पे, अगर कोई ऐसा है कि स्कूल को सपोर्ट करता है तो जो उनका जो प्लेग लगा हुआ होता है उसकी पिक्चर आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं कि हम अपने डोनर को दिखा सकें कि अगर आपने क्लासरूम डोनेट किया है या अगर आपने स्कूल डोनेट किया है तो दिस इज द प्लेग जो आपका किसी ऐसे पर्टिकुलर स्कूल में या उसमें जो ऐसा है कि जा सकता है, या क्या वो किसी एरिया के पर्टिकुलर स्कूल को डोनेट कर सकते हैं, ये क्वेश्चंस प्लीज जवाब। पहला सवाल का जवाब मैं एक छोटे से वाक्य से बताऊंगा। मैं एसएसडीसी में शाइस्ता शेख हमारी एक बड़ी वेटरन वॉलंटियर हैं डेडिकेटेड, वहाँ पे मैं एम्प्लॉय इंगेजमेंट की एक प्रेजेंटेशन थी वहाँ पे मैं दे रहा था, तो मैंने जब एम्प्लॉय इंगेजमेंट की प्रेजेंटेशन दे दी एंड आई आस्क्ड कि जी आप लोग प्लीज डोनेट करें, तो एम्प्लॉयज आ रहे थे, कोई जनरल मैनेजर था, कोई सीनियर मैनेजर था, कोई असिस्टेंट मैनेजर था, अपने अपने उससे कोई एक बच्चा, कोई दो बच्चा, कोई तीन बच्चा करा था। तो एक साहब मेरे पास आए दूर, मैंने देख रहा था कि मुझे देख रहे हैं काफ़ी देर से, तो खैर वो आए थोड़ी देर बाद मेरे पास, उन्होंने कहा कि क्या मैं 500 रुपये दे सकता हूँ। अच्छा, उनके जो कुलियर से मुझे लगा कि ये ऑफिसर केडर में नहीं है और कोई यूनिफॉर्म वगैरह टाइप की चीज़ पहनी हुई थी उन्होंने, तो मैंने कहा आप क्या करते हैं, कहते मैं यहाँ पीएन हूँ, यहाँ पे मैं चाय वगैरह पिलाता हूँ सबको। लेकिन आपकी बातें सुन के मुझे लगा कि ये वाकई बहुत अच्छा काम है और मैं समझता हूँ तालीम बहुत ज़रूरी चीज़ है, लेकिन मैं जितने पैसे आप मांग रहे हैं वो माहाना मैं नहीं दे सकता। और ये बात को 2 साल से ऊपर हो गए हैं, वो शख्स आज भी 500 रुपये जो है वो मंथली जो है वो दे रहा है उसके उससे। और उस वक्त मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं उस बेचारे, मतलब एक आदमी के लिमिटेड तनख्वाह में होगा वो, और हाँ कहूँ कि ना कहूँ, लेकिन हाँ कहूँ तो उसके ऊपर बार तो नहीं आ जाएगा, ना कहूँ तो मैं इज्जत नफ्स तो उसकी मजरूर नहीं करा कि वो आ रहा है आगे हाथ बढ़ के और मैं उससे मना कर रहा हूँ। एंड इवेंचुअली सेट के जी हाँ प्लीज़ करें, तो कोई भी रकम जो है वो कम नहीं है। आप किताबें जो हैं बच्चों की जो है वो उससे आ सकती हैं, उसमें यूनिफॉर्म जो है वो बच्चों की आ सकती है वक्त की, सो एनी अमाउंट इज़ वेलकम। इट्स जस्ट दैट कि उसकी कैश कलेक्शन या चेक कलेक्शन उसकी मुश्किल होती है, तो उसमें सिर्फ रिक्वेस्ट ये होती है कि वो क्वार्टरली या वो एक साथ पैसे जमा करके दे दें या फिर बैंक में या क्रेडिट कार्ड के थ्रू ट्रांसफ़र करके दे दें, दैट इज़ मोर देन वेलकम एंड सफिशेंट। दूसरा सवाल आपका जो है वो क्लासरूम के लिए जो है वो और स्कूल के लिए तस्वीर और प्लाक जो है, ये डोनर का बुनियादी हक है कि उसको तस्वीर और प्लाक मिलनी चाहिए। अगर आपको किसी स्कूल की या क्लास की नहीं मिली है तो
So please do write to us and we will provide you the pictures and plaque or school agar hai to uski donor strip jo hai wo so ye impact jo hai ye we share it with our donors and agar aapke group ne kiya to aapke group ko milna chahiye aur aapke donor ne kiya to aapke donor ko milna chahiye so is if there is any picture or plaque missing which you have not received please do let us know we'll follow it up. I hope I was able to answer your question. I think you have. Bhaiya, Thali, an announcement yahan pe karna cha rahi before we take more questions is that I know we have over the time now, it's almost one hour 45 minutes that we have taken. If at this point in time anybody wants to leave, they are allowed, but if you can stay and let all the question answers finish, it would just add to your information only. So, but we understand the fact that it's a Saturday, you might have some work to do. So if you think you want to leave right now, you're allowed to leave. We would still mark you present, but if you can stay, please do that. Shariar, please go ahead with your question. नहीं मैं क्वेश्चन नहीं करना था उस वक्त संध्यार ने एंडोर्समेंट मांगी थी कि हम हमारी ओपिनियन जो है मैटर करती है और वो प्लान में शामिल हो जाती तो मैं सिर्फ एग्री कर रहा था सॉरी ओके नो वरी सो लेट अस टेक सम क्वेश्चंस ऑन द चैट one question is from Mehvish. She is asking how to deal with people who want to donate but remain anonymous. Mehvish, हमारे पास ये ऑप्शन होता है आपके P2P कैंपेन में भी आपको नजर आएगा और जो प्लेज कार्ड आपको मिलेंगे उसमें भी नजर आएगा रिमेन एनोनिमस का मतलब ये है कि TCF आपका नाम कहीं यूज नहीं करेगा अपने किसी प्रमोशन उसमें उसको नहीं डालेगा हाउ एवर वी स्टिल नीड डोनर इन्फॉर्मेशन फॉर द ऑडिट पर्पज क्योंकि होता ही है कि सारा डोनेशन TCF वर्क्स ऑन अ वेरी ट्रांसपेरेंट यू नो फैशन एंड एवरी डोनर डोनेशन दैट इज कमिंग वी नीड टू नो द सोर्स ऑफ इट सो इवन यू मार्क एनोनिमस सो वी वुड नॉट कॉल यू बैक वी वुड नॉट गिव यू एनी काइंड ऑफ लाइक यू नो रिसीट फॉर दैट मैटर अनलेस यू नीड अ रिसीट देन यू कैन यू नो आइडेंटिफाई दैट बट स्टिल वी वुड रिक्वेस्ट यू टू गिव अस डोनर इन्फॉर्मेशन फॉर द ऑडिट पर्पस उसके बाद भी अगर कोई इन्फॉर्मेशन नहीं देना चाह रहा देन वी कैन डिस्कस इट ऑन 101 बेसिस एंड सी व्हाट आर द रीजंस इफ दीस रीजंस आर वेरी मच इनटू द पॉलिसी ऑफ TCF देन वी कैन यू नो टेक इट दूसरा सवाल आमिर का है हाउ मच इन्फॉर्मेशन डू वी नीड टू गेट फ्रॉम डोनर और एनी डॉक्यूमेंटेशन सपोज इफ ही इज विलिंग टू गिव चेक विद रिस्पेक्ट टू नो योर डोनर अच्छा आमिर ऑल वी नीड इज द डोनर नेम फोन नंबर ईमेल एड्रेस एंड द एड्रेस इसका पर्पस ये होता है कि हम डोनर को आइडेंटिफाई कर सके उन्हें रिसीट भेज सके और नेक्स्ट टाइम अगर कोई हमारे पास किसी तरह का कोई इन्फॉर्मेशन हो तो वो उनको पास ऑन कर सके एट द सेम टाइम यही इन्फॉर्मेशन हमें ऑडिट पर्पस में बहुत काम करती है तो जो कॉन्टेक्ट पॉइंट है डोनर का दैट इज फोन नंबर ईमेल एड्रेस और एड्रेस इन तीनों में से एटलीस्ट दो अवेलेबल हो ताकि वो कॉन्टेक्ट पॉइंट क्रिएट किया जा सकता है और वो डोनर जो है वो वेरीफाई हो सके ऑडिट के हवाले से उसके अलावा वो डोनर कहाँ है क्या करता है दिस इज वेरी फ्लेक्सिबल आपका डोनर जैसे संध्यार ने बताया इट कुड बी फ्रॉम एनी सेक्टर इट कुड बी वर्किंग इन एनी अदर ऑर्गेनाइजेशन एज फार एज ही और शी वांट्स टू डोनेट ही कैन डोनेट वाया ज़कात और ही कैन डोनेट वाया सदका आई होप इट आंसर्स योर क्वेश्चन वी हैव अनदर क्वेश्चन आई थिंक इट वॉज बिल्डिंग ऑन टू द सेम डिस्कशन दैट राबिया इनिशिएटेड I can't come on mic but listening. I am from Hyderabad and having same issue. People give usually in Ramzan, but even if I am trying best to convince. अच्छा इसमें खाली एक चीज जिस बात पे जो लोग ज़कात स्पेशली देते हैं उनके लिए थोड़ा सा हम डिफाइन कर लें कि आप अपनी ज़कात एजुकेशन पे दे सकते हैं वी हैव अ कम्प्लीट फतवा फॉर दैट एंड वी ऑल्सो रिकमेंड कि अगर आप मंथली बेसिस पे अपनी ज़कात देते हैं तो somehow it loosen your burden. अगर आपको अपना एक एवरेज पता है ईयर का कि व्हाट इज द एवरेज ऑफ द ज़कात दैट यू गिव ऑन अ ईयरली बेसिस यू कैन ऑलवेज डिवाइड इट इन 12 मंथ्स एंड गिव इट ऑन अ मंथली बेसिस एज अ रिकरिंग डोनेशन एज वेल इफ इस्मंदियार और एनीवन वांट्स टू कमेंट ऑन दैट पार्ट यू कैन डू इट जी उसमें मैं रिकमेंड करूंगा कि अपना जो चैप्टर हेड है उनके साथ जो है स्ट्रेटजी बनाएं और एरियाज देखें कि कौन से एरियाज हैं जहाँ पे आपको गैप महसूस हो रहा है कितनी कन्वर्सेशंस आपने की हैं किस तरह के प्रोफाइल के लोगों के साथ आपकी बातचीत हुई है कब हुई है प्रेजेंटेशन में मॉक सेशन अपने चैप्टर हेड के साथ करें कहें कि अच्छा मैं दिस इज़ हाउ मैं आई प्रेजेंट
आप डोनर बन जाए, मैं जो है वो बागबान वॉलंटियर बनता हूँ और मैं आपको बताता हूँ टीसीएफ के बारे में. एंड देन टेक फीडबैक फ्रॉम योर चैप्टर हेड एंड ग्रुप में भी ये एक्सरसाइज जो है आई वुड सजेस्ट कि हर रेगुलर उसमें जो है, एक तो ये कि रेगुलर मीटिंग्स करते रहें अपनी हर 15 दिन के अंदर, मेक श्योर कि आपके चैप्टर की इफ नॉट मोर 15 दिन में कम से कम एक दफ़ा हो. और मीटिंग्स में मॉक सेशंस ज़रूर करें. मॉक सेशंस जितने ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा अच्छा फीडबैक आपको अपने को वॉलंटियर्स से और चैप्टर हेड से मिलेगा. एंड देन आपकी जो है वो प्रेजेंटेशन स्किल्स, कम्युनिकेशन स्किल्स, पर्सुएशन स्किल्स जो हैं ये जो है वो बेहतर होंगे बहुत ज़्यादा. और तीसरा ये कि ट्रेनिंग्स जो हैं अब आगे, अभी एक और फंडरेजिंग की और उसकी हम लोग कर रहे हैं सोशल मीडिया के हवाले से, उसमें भी ज़रूर पार्टिसिपेट कीजिएगा ताकि उससे भी आप अपना इन्फ्लुएंस जो है वो कर सकें. लेकिन फीडबैक इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. टेक एज मच फीडबैक एज पॉसिबल फ्रॉम योर टीम मेंबर्स. खालिद हियर, कैन आई जस्ट ऐड वन थिंग टू ज़कात को जो बात करी है कि मंथली और एनुअली लोग करते हैं, इसमें एक मिसकंसेप्शन लोगों के पास दीनी तौर पे होता है. बाद लोग समझते हैं कि हम साल में एक इकट्ठा करके ये निकाल सकते हैं. ऐसा नहीं है. फ्लेक्सिबिलिटी आप एडवांस में भी दे सकते हैं. अगर आपने ज्यादा दे दी है तो वो अगले साल की कैरी ओवर में चली जाएगी, वो एक्सेस में नहीं जाती. तो ये लोगों को, बाद लोगों को समझाना पड़ता है कि ये कन्फ्यूजन बहुत सारे लोगों के साथ, मेरे साथ भी आया, जब उनको ये बताया कि आपके लिए एक्चुअली कन्वीनियंट है कि हर महीने थोड़ा थोड़ा अमाउंट निकालते रहें, ज़कात आप दें या जमा कर लें ये आपके ऊपर है, लेकिन उसको अकाउंट फॉर करते रहें. आप देते रहें अपनी स्प्रेडशीट में, अपनी नाइट डायरी में नोट करते रहें, तो वो आसानी हो जाती है. रमज़ान में जो भी आपने साइकिल बनाया हुआ है एनुअल, उसको अपने असेसमेंट करने का, ज़कात का या टैक्स का, उसके साथ टाई कर लें. आप देखें कि आपने उस वक्त कितनी दी है. तो ये कभी कभार ये समझाना पड़ता है डोनर्स को कि ये एक आसान तरीका है, अगर आप उसको अपनाएंगे तो. बल्कि अच्छा है कि आपकी जिम्मेदारी, आपका एक सदका खैरात आपसे बलाएं टलती हैं और आप एडवांस में निकालते जाते हैं. दूसरा एक क्लैरिफिकेशन, और जो लोग, क्योंकि अब हमारा टैक्स सिस्टम में रिटर्न हमें खुद FBR में जमा कराना होता है, कुछ लोग खुद करते हैं, कुछ लोग किसी टैक्स लॉयर को या कंसल्टेंट को या बहुत सारे छोटे छोटे ऑपरेटिंग यूनिट्स हैं जो लोग उनके लिए करते हैं. उसमें भी ये है कि टैक्स के जितने भी डॉक्यूमेंटेशन, क्योंकि TCF जो है वो टैक्स डिडक्ट नहीं कर रहा, वो सिर्फ वेरीफिकेशन कर रहा कि डोनेशन मिली है ज़कात के तौर पर, तो वो एक डिफरेंट सिचुएशन है. उसमें आपको अपनी, मैं ये करता हूँ कि मैं अपने पास स्प्रेडशीट में जितनी मेरी ज़कात निकलती रहती है TCF के जरिए या और कितने भी इदारों से, मैं उसको लिस्ट करता रहता हूँ. एंड आई प्रोवाइड इट टू माई टैक्स लॉयर एट द एंड ऑफ द ईयर कि ये मैंने सारी ज़कात पेमेंट की. अगर मैं एलिजिबल हूँ तो वो अकाउंट फॉर के डाल देते हैं. अगर आप खुद रिटर्न जमा करते हैं तो आपके पास वहाँ पे एक कॉलम मौजूद है, एक बॉक्स है जिसपे आप लिखते हैं कि भाई रिफंडेबल आपकी ज़कात का जो अमाउंट, जो टैक्स से डिडक्टेबल, वो कितना है. वो फिर जब आपका असेसमेंट होता है FBR में जाके, तो ऑटोमेटिकली अकाउंट फॉर होता है. अब यह है कि डू यू वॉन्ट टू क्लेम टैक्स रिबेट और नॉट, वो एक अलग ऑप्शन है टैक्स की. कुछ लोग नहीं लेते बिकॉज ऑफ द फियर ऑफ द ऑडिट, और वो कॉल बैक करते हैं जब पैसा देने की बारी आती है, तो वह टैक्स की बड़े मसाइल आ जाते हैं. तो ये एक तरीक़ाकार अब FBR का ऑनलाइन सिस्टम के अंदर है कि आप खुद भी अपना अमाउंट डाल सकते हैं. थैंक यू फारिद साहब. थैंक यू सो मच फारिद साहब. वी आर वेरी मच रनिंग आउट ऑफ टाइम नाउ, और हमारे पास कोई हैंड रेज भी नजर नहीं आ रहा, चैट पे क्वेश्चन भी नहीं आया. बस एक लास्ट अनाउंसमेंट मैं करूंगी. आई रियली वॉन्ट टू थैंक सुहेब. सुहेब गेव हिज वेरी प्रीशियस वैल्यूएबल टाइम स्पेशली ऑन हिज बर्थडे. So everybody, please wish him a very happy birthday first. Thank you. Thank you very much. Thank you, everybody. So much. I think that Mentimeter quiz was a very interactive. Wo learn with fun wala pura jo hai action plan tha wo. So thank you so much. I also want to thank you, Sandhya and Ayat, for amazing presentation, for letting us know about the school. We are very sorry we can't take you to the school right now, but we are very hopeful ke jaise hi hamare halaat better honge, and I think we all need to pray together so that things get back to normal and we actually get to meet our very precious kids and do some activities with them. On this note, thank you so much everyone for your time, for your energies, for putting in so much efforts being the Baagban. Thank you so much, Mahnoor, for winning the quiz. I mean, you did very well. And Khalid Saab, everyone else, Sheryar, for adding it and making it better. Inshallah, we will keep you updated about the next training session that we have. Do join us, do learn with us, do teach us. If you have, like Suhaib, he volunteered himself, came out and let us know about the different ways of doing an online training. If you guys have any idea, I am here
just text us or just write me to bagwan@tcf.org.pk and share your ideas how we can make this platform more interactive and more energetic. On this note, thank you so much. Allah Hafiz. Take very good care. Allah Hafiz. Allah Hafiz. Allah Hafiz. Thank you.